Babuji's journey, 1964 onwards. Since 1972, Babuji, along with his constant companion, Chariji, travelled globally on his spiritual tours, explaining the Sahaj Marg system of spirituality to interested seekers and inspiring many to begin the practice of Sahaj Marg. Even though the foreign trips were physically taxing for him, with a great deal of suffering, exposure to foreign situations, atmosphere, people, food, yet he never batted an eyelid and took what was given and carried on his work. Although physically weak, Babuji devoted his life to the spiritual upliftment of humanity with unremitting faith and devotion. Today, the system of Sahaj Marg has spread far and wide across 100 countries in the world and lakhs of practitioners or abhyasis. Babuji departed from this mortal world on 19th April 1983, leaving behind his spiritual successor, Sri Parthasarthi Rajgopalachari, to carry on his work. The end of religion is the beginning of spirituality. The end of spirituality is the beginning of reality. And the end of reality is real bliss. When that too is gone, we have reached the destination. In our sadhana, we don't concern ourselves with the lower levels. I agree with you. Nabhi is one such center. Mooladhara is another one, and so on. In our system, the progress of the soul is our sole concern. Now, we don't concern ourselves with the Kundalini at all. That is not our business, the awakening of the serpent. Master has stated that the Kundalini is not like a coiled snake. It is like an open ring, with the open ends turned towards center. And when the Kundalini awakens, the open ends turn upwards and outwards. In our system, we start at the heart. The heart is the center of the circulatory system, and blood from all over the body has to pass through it. So we meditate on the heart. Let me show you how we progress. Here is point one, then we move to point two, then we move to point three, then four, and then five, and go straight to the Chit Lake. We do not touch the Agya Chakra at all. We go straight to the Chit Lake. Not even straight up, but like this. Dr. Vardhachari, how much time does one take to move from one point to other? Time depends on Abhyasis himself. Some people take even whole lifetime moving from point one to point two. This is where the Pranahuti becomes all important. The use by the master of the cosmic and supracosmic forces available to him to awaken the dormant psychic forces in the body of the Abhyasis, by which every atom of the body is broken and again reconstituted. Can you imagine it? Now, let me give you all a sitting. Please start meditation. That's all. How did you feel today? I experienced a deluge of golden light flowing into me. I also felt warmth, comfortable, and happy glow on my eyelid and forehead. I had suddenly a vision of my master. I felt that he was trying to tell something to me, but I didn't catch. The vision slowly faded, and then I had the vision of our grandmaster. I was giving you individual treatment in the community. Master is arriving in Hyderabad on 20th of November from Vijayawada. And he'll be staying in the DSP's house, who is the local preceptor. Yes, and Babuji also said that he will come to Madras for a few days.
नमस्कार भाई, इस बार तुम हमें अपने घर खींच ही लाए। बाबूजी, मैं तो कब से इस दिन की प्रतीक्षा कर रहा था। नमस्ते, आइए। अभी तक तुमसे हमें बात करने का मौका नहीं मिला, अब तुम कैसे हो? हाँ बाबूजी, अब ठीक हूँ। तुमने हमें अपने डर के बारे में भी बताया था, अब वो कैसा है? बाबूजी, डर अब ठीक है। इसका मतलब अभी कुछ है, इसे अब नहीं होना चाहिए। बाबूजी, शायद डर तो नहीं है, पर शायद डरने का डर है। हाँ, ये मुमकिन है, डर होने का डर हो सकता है। हमने देखा है, एक किस्म का इम्प्रेशन अभी बाकी है, इसके अलावा कुछ नहीं है। अब तुम ध्यान में बैठो। That's all. बाबूजी, मुझे ऐसा लगा कि मेरे चेहरे के दोनों तरफ, कान के नीचे कोई शक्ति सुराग कर रही हो। अंत में एक दिव्य प्रकाश से मेरा पूरा शरीर भर गया और फिर ऐसा लगा कि कोई काली छाया मेरे चेहरे के पास से मेरा शरीर छोड़कर जा रही। आज हमने वो डर भी पूरी तरह से निकाल दिया है, अब तुम्हें कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। लेकिन भाई, कुछ डर की याद रह सकती है, अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं? अब तुम अकेले सो पाते हो? हाँ बाबूजी, अब मैं जब भी ज़रूरी होता है मैं अकेले सो लेता हूँ, पर जब कभी नींद नहीं आती है तो ये सोचकर कि क्या बेवकूफ़ी है, नींद आ जाती है। बाबूजी, अब की बार मुझे अपनी अच्छी प्रोग्रेस महसूस हुई। लास्ट ईयर मैं इसको लेकर काफ़ी चिंतित था, पर अब की साल नहीं। हाँ, ये डॉक्टर वरदाचारी का काम है, हमने भी ऐसा महसूस किया है। जब तुम पिछले साल शाहजहानपुर आए थे तब तुम्हारे अंदर काफ़ी ग्रॉसनेस थी, लेकिन अब ये ग्रॉसनेस बहुत कम है। बाबूजी, ये आपका ही आशीर्वाद है। नमस्ते बाबूजी। आओ बहू, कैसी हो? अच्छी हूँ। बाबूजी, सुलोचना भी आपसे कुछ पूछना चाहती है। हाँ पूछो। बाबूजी, कुछ महीने पहले जब मैं ध्यान कर रही थी तब मैंने देखा एक छोटी सी बच्ची जो बहुत ही सुंदर थी, वो मेरे पास आई और गोदी में बैठकर मेरे गले लगकर मुझे मामा पुकारने लगी। ये कुछ 2-3 बार हुआ। तुम पहले कभी देवी पूजा तो नहीं करती थी? नहीं मास्टर। ये कितने महीने पहले हुआ था? ये कुछ 4-5 महीने पहले। फिर ये कोई पास्ट का इम्प्रेशन है जो अब जा चुका है। अच्छा। लगता है मेरा अंतिम वक्त आ गया है। क्या तुमने बाबूजी को खबर कर दी? हाँ पिताजी, हमने बाबूजी को खबर कर दी है, लेकिन आपकी बीमारी के बारे में उन्हें पहले से ही पता था और उन्होंने आपको सारी चिंता छोड़ देने के लिए कहा है। देखो, मालिक को सब पता होता है। मेरे ऊपर मिशन का 1 रुपया उधार है और मेरे मरने के बाद तुम लोगों को ये रुपया मिशन को वापस लौटाना होगा। लेकिन पिताजी, आप ऐसे क्यों बोल रहे हैं? आप बहुत जल्दी ही अच्छे हो जाएंगे। अरे बाबूजी आ गए। नमस्ते। मार्ट साहब, आप लेटे रहिए। मार्ट साहब, इस वक्त आपको कोई भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। बाबूजी, आपके आने से मैं धन्य हो गया।
आपको तो सब पता है। पता नहीं क्यों मुझे मेरे बच्चों का बहुत मोह हो रहा है। मार्ट साहब, अब आपको कैसा लग रहा है? मास्टर, मुझे अब हल्कापन लग रहा है। अब मैं अपने प्राण सुकून से छोड़ सकूंगा। You know, I was completely surprised when I first saw Babuji. He is so small. And I thought, how can he possibly help me? You know, but then I thought, being an engineer, we have designed the small engines, which can do the work of engines much, much larger and more efficiently too. Right. Why not so in this case? Also, brother, when I looked into his eyes, for me, everything changed. My German friend Mr. Coach also had the same feeling. He got a photo of Babuji from Realty at dawn, and you know the quality. It was not good, and the eyes were hardly visible. I then gave him a best quality photograph where the eyes are visible, and you know, when he looked into his eyes, what he felt? He felt like he was seeing into the sky with no end and depth. I also felt something like this. Last night I had so many impressions of the master, lots of points which I needed to clarify. You know, brother, it's the reason I didn't turn up this morning at 7 o'clock. But from now on, I will be there for 7 o'clock, on the dot, as my questions have been answered. What do you feel about the master? This is a good question, brother. I have three ideas of the master. First, he is like glass. He's clear and transparent. He holds nothing. He retains nothing. All just flows through him. Nothing remains. Secondly, I feel the master is like a mirror. Not a conventional mirror whereby we look in and see ourselves, but we look and we see what we are to become. And thirdly, I find him full of parallel lines like this. In most of us, these lines are all tangled and mixed up. But in Master, the lines are not tangled. They are clear and parallel like this. I have discussed it with Master. And I'm really wondering, Andre, from where you got the idea of this parallel lines? Babuji said, where attachment has completely bid goodbye, there the lines become parallel. Yeah. Where there is still attachment, the arcs of forces are created in lines and they become entangled. But in a person in whom there is absolutely no attachment, you will find such parallel lines. Very interesting. इस महीने की 15 तारीख को बाबूजी आ रहे हैं। अच्छा, बाबूजी आ रहे हैं, कोई खास बात है? कुछ बताया नहीं, एकदम सडन है। पर अभी तो मौसम भी बहुत खराब है और कोस्टल आंध्रा में तो अभी काफी आंधी तूफान भी आ रहा है। आई एम वेरी वरीड अबाउट बाबूजी। टुडे इज 21st एंड बाबूजी वाज सपोज टू कम हियर ऑन 15th। देयर इज नो न्यूज अबाउट हिज अराइवल एंड नो इन्फॉर्मेशन अबाउट हिज ट्रेन। इवन ऑल टेलीग्राफिक and telephonic communications are cut.
Babuji's train is declared indefinitely late due to heavy rain. It is stranded between Vijayawada and Ongole due to heavy breaches on both sides. It can neither move backward nor forward. मतलब कि बाबूजी तो दो दिनों से ट्रेन में ही फंसे हुए हैं। पता नहीं उनको खाने या पीने के लिए कुछ मिला भी होगा या नहीं। मुझे तो बहुत चिंता हो रही है। I cannot wait any longer. I'm leaving for Ongole. Okay, let's go in my car. यहाँ पे कितना अंधेरा है, लगता है सारे शहर की लाइट गई हुई है। हमें रात में रुकने के लिए यहीं पर कुछ देखना पड़ेगा। यहाँ तो सारे होटल्स भी बंद हैं। आप बिल्कुल परेशान ना हो, हमारे रुकने का इंतजाम ट्रेवलर्स बंगलों में हो जाएगा। आइए चलिए। कितनी तेज बारिश हो रही है, तूफान आ रहा है। चलो, मालिक की कृपा से एटलीस्ट रहने का इंतजाम तो हो गया, खाने का इंतजाम भी हो गया। अब हम खा के बाबूजी को ढूंढने निकलते हैं। बैठ जाओ, बैठ जाओ। हम कब निकलेंगे? गाड़ी बाहर तैयार खड़ी है, जैसे ही बारिश थोड़ी कम होगी हम निकल जाएंगे। Chari, your decision to return back yesterday was very good. As we saw that Ongole Chingla roadside has broken. Even that culvert that we crossed yesterday is almost broken and flooded. Oh, stop, stop. I think the bridge is broken. Everybody is going back. Then I think there is no way to reach Vijayawada. I think we will have to return. अरे बाबूजी, आप अचानक इस वक्त आप यहाँ? भाई, पहले कुछ खाने को मिलेगा, बड़ी जोर की भूख लगी है। हाँ बाबूजी, आप बैठिए, मैं देखता हूँ। बाबूजी प्रणाम। जल्दी से कुछ खाने का ले आओ। बाबूजी, पहले केला लीजिए, अभी हम खाने के लिए लेके आ रहे हैं। काशी राम जी और हम शाहजहानपुर से एक साथ ट्रेन में चले थे। 18 तारीख को विजयवाड़ा स्टेशन पर वो अपना नेचुरोपैथी का सर्टिफिकेट लेने उतर गए। अब उसके बाद जब ट्रेन आगे चली, तो ओंगोल स्टेशन पे आंधी तूफान और बारिश इतनी जोर से आया कि ट्रेन वहां पे रुक गई। करीब करीब 60 घंटे ट्रेन वहां पे रुकी रही। अच्छा, अब न ट्रेन आगे जा सकती थी और न पीछे जा सकती थी। हमने अपना सब खाना मुसाफिरों में बांट दिया, फिर अचानक एक ट्रेन ने पीछे से धक्का मारा। ऊपर की सीट पर किसी का बेडिंग रखा था, जो धड़ाम से नीचे गिर पड़ा। ओ, लालाजी साहब की
कृपा से जब झटका लगा तो झटके से हमारा सर भी पीछे की तरफ चला गया और हम चोट लगने से बच गए। ओह, अच्छा, अब हमें कल जल्दी से जल्दी मद्रास पहुंचना है, तो क्या आप हमारे मद्रास जाने का इंतज़ाम कर सकते हैं? हाँ हाँ बाबूजी, क्यों नहीं, मैं कल ही का फ्लाइट का टिकट आपके लिए बुक करा देता हूँ। अब कैसे हैं बाबूजी? हमने तुम्हें देखा था, तुम हमें लेने आए थे जब हम ट्रेन में फंसे थे। हमारी एक निजी ख्वाहिश थी कि हम एक ट्रेन हादसा देखें, तो देखो ये ख्वाहिश किस तरह पूरी हुई। लाला जी ने कहा कि तुमने देख लिया, अब तुम्हें समझ में आया कि इंसान के अंदर किसी तरह की कोई भी इच्छा नहीं होनी चाहिए। अगर इच्छा बहुत गहरी होती है तो उसका भोग भी करना पड़ता है। क्या तुम्हारे पास 10-15 मिनट का वक्त है? हाँ बाबूजी। तो हमारे साथ आओ। भाई आज हमने तुम्हारा काम पूरा कर दिया। मैं समझ नहीं पाया बाबूजी, कौन सा काम? वही काम जो तुमने कहा था अपनी माताजी के बारे में, वो आज हमने पूरा कर दिया। तुम्हारी माताजी बहुत अच्छी महिला थी और आज उन्हें हमने सत्संग के दौरान ही लिबरेट कर दिया। वो बड़ी प्रसन्नता से बोली, मिशन की खूब तरक्की हो, अब हम तुम्हें इसका सबूत देना चाहते हैं। आओ पूजा में बैठो, तुम्हारी माताजी तुम्हें पूजा देंगी। प्लीज स्टार्ट। That's all. बाबूजी, मुझे बड़ा सुकून महसूस हो रहा है। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मैं अपनी माँ की गोद में सो रहा था। तुमने बिल्कुल ठीक कहा, हमें भी बिल्कुल ऐसा ही लगा। वो और रुकना नहीं चाहती थी और जाने की जल्दी में थी। जो महल में रहता है वो भला झोपड़ी में क्यों रुकना चाहेगा। Now your work is over, brother. 14 फरवरी 1967, बसंत पंचमी के दिन मास्टर ने मुझे प्रिफेक्ट के रूप में काम करने की अनुमति दी। उन्होंने कहा कि जिस आध्यात्मिक हालत में मैं हूं उसमें मेरे लिए ट्रांसमिशन देना लाभकारी होगा, लेकिन मुझे मद्रास के बाहरी सिटिंग्स देने को कहा गया। जब तक मुझे इसके लिए श्री वीरा राघवन ना कहें। 3 फरवरी 1968, बसंत पंचमी का दिन मेरे लिए जीवन का बहुत महत्वपूर्ण दिन था। मैं शाहजहांपुर में था और रात के खाने के बाद अपने कमरे में चला गया था। 10 बजे के करीब मुझे बाबूजी ने अपने पास बुलवाया। वे मुझे अपने कमरे में ले गए और लालाजी महाराज के बिस्तर के आगे बैठकर एक बहुत स्पेशल सिटिंग दी। इसके बाद लालाजी को प्रसाद भेंट किया गया। इसके बाद मास्टर ने मुझसे कहा, आज के बाद मैं तुम्हें किसी भी हालत में
अकेला नहीं छोड़ सकता। मैंने आज खुद पर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी ले ली है। 1 जनवरी 1970 को बाबूजी ने मुझे और श्री केसी नारायण को मिशन के प्रिसेप्टर के रूप में काम करने की अनुमति दे दी। आज श्री वीरा राघवन का एक सर्कुलर आया है कि मुझे 3 साल के लिए मिशन का सेक्रेटरी बना दिया गया है। मेरे मास्टर सबके लिए कितनी तकलीफ सहते हैं, पर लोग उनको बिल्कुल भी समझ नहीं पाते हैं, यहाँ तक कि सीनियर प्रिसेप्टर्स भी नहीं। मुझे वो रायचूर की घटना याद है जब बाबूजी बहुत बीमार थे और मैं 2-3 अभ्यासियों के साथ उन्हें उठाकर बाथरूम ले जा रहा था। तब वहाँ खड़े कुछ सीनियर प्रिसेप्टर्स का ये कहना था कि अल्टीमेट कभी भी बीमार नहीं पड़ सकता, ये तो केवल एक ड्रामा है हमें कुछ सिखाने के लिए। मुझे कुछ अच्छा नहीं लगा, ये उनका अटूट भरोसा है या तंग दिली, कुछ कहा नहीं जा सकता। मिशन में डिसिप्लिन लाना बहुत ज़रूरी है, और सबसे पहले तो सीनियर प्रिसेप्टर्स में डिसिप्लिन होना तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। मैंने प्रिसेप्टर्स के लिए जो कोड ऑफ कंडक्ट बनाए थे उससे सारे सीनियर प्रिसेप्टर्स नाराज़ हैं, यहाँ तक कि डॉक्टर केसी वर्धाचारी भी मुझसे नाराज़ हो गए हैं। पता नहीं लोग डिसिप्लिन से इतना दूर क्यों भागते हैं। इसी डिसिप्लिन लाने की कोशिश में मैं पहला प्रिसेप्टर सेमिनार ऑर्गेनाइज करने जा रहा हूँ तिरुपति में। अरे पाचू, बाबूजी के शाजापुर लौटने के बाद तुम बहुत उदास लग रहे हो, लेकिन बसंत पंचमी 25 जनवरी को आ रही है, उसके बाद हम सब शाजापुर चलेंगे। मुझे भी इसी का इंतजार है, और उसके बाद मेरी कंपनी भी मुझे फरवरी में बरेली के टूर पर भेज रही है। उम्मीद है कि मास्टर से फिर से मिलने का अवसर मिलेगा। बाबूजी, स्पिरिचुअलिटी में हमें किस चीज से बचना चाहिए? प्रेजुडिस। प्रेजुडिस सबसे बड़ा जहर है। इस जीवन का लक्ष्य फाइनल पॉइंट पर पहुंचना है, और वो है नथिंगनेस या जीरो। इस पॉइंट तक पहुंचते पहुंचते सारी ताकतें, काम, यहाँ तक कि सारे स्टिमुलस भी गायब हो जाते हैं। यही मनुष्य जीवन का असली लक्ष्य है। मास्टर, इस फाइनल पॉइंट तक तेजी से कैसे पहुंचा जा सकता है? इम्पेशेंस या कॉन्स्टेंट रेस्टलेसनेस सबसे ज़्यादा ज़रूरी फैक्टर है। ये रेस्टलेसनेस गोल तक जल्दी से जल्दी पहुंचने के लिए। रेस्टलेसनेस पैदा होने से हमारे दिल में डिवाइन करंट बहने लगती है, खुदा की तरफ जाने का रास्ता खुल जाता है। अगर तुम किसी को पानी में डुबो दो तो वो बाहर निकलने के लिए एफर्ट करता है और बेचैन हो जाता है। डेस्परेट एफर्ट जो बहुत बेचैनी से पैदा होता है, वो हमें रियलाइजेशन के रास्ते में बहुत जल्दी तरक्की दिला देता है। ये सबसे आसान और कम समय में तरक्की देने वाला तरीका है। बाबूजी, इस एक्सट्रीम रेस्टलेसनेस को कैसे क्रिएट किया जा सकता है? देखो, जब हम किसी से प्यार करते हैं तो उसको बार बार याद करते हैं। अब डिवाइन लव को पैदा करने के लिए इस तरीके को उल्टा कर देना है। अगर ईश्वर को बार बार याद करते हैं तो हमारे भीतर ईश्वर के लिए खुद ही प्यार पैदा हो जाता है। अगर हम इसे पूरे दिल से करते हैं तो ये हमारे दिल में ईश्वर से मिलने के लिए बेचैनी पैदा कर देता है। अगर तुम अपना ध्यान ईश्वर की तरफ लगा लो और स्ट्रांग विल, फेथ और कॉन्फिडेंस से आगे बढ़ो तो कोई भी परेशानी तुम्हारे रास्ते में रुकावट नहीं पैदा कर सकती। रियलाइजेशन के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी अपनी कैपेसिटी और पावर के ऊपर भरोसा करना है। हम रूहानियत में कई पॉइंट से आगे बढ़ते हैं, कुछ समय बाद खुद की कोशिश से आगे बढ़ना नामुमकिन हो जाता है। तब एक काबिल गुरु की ज़रूरत पड़ती है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं, गुरु के ऊपर डिपेंडेंसी और बढ़ती जाती है। क्या तुम्हें स्पिरिट से काम करना आता है? नहीं बाबूजी। पार्थ सारथी, क्या भूतों से तुम्हें डर लगता है? हाँ साहब, लगता तो है। अरे इसमें डरने की क्या बात है? अगर कोई तुम्हारे सामने आ जाए तो उसे कहना मैं रामचंद्र का शिष्य हूं, फिर देखना। अगर तुम चाहो तो हम एक ब्रह्म राक्षस को बुला सकते हैं,
और दिखा सकते हैं कि उसके साथ क्या किया जा सकता है। नहीं बाबूजी, फिर कभी। तुम्हें पता है ब्रह्म राक्षस कैसे बनता है? नहीं बाबूजी। जब ब्राह्मण गिरता है तो ब्रह्म राक्षस बनता है। भाई देखो, ब्राह्मण में पावर तो है, और जब वो उस शक्ति के साथ गिरता है तो वो ब्रह्म राक्षस बन जाता है। खैर छोड़ो मास्टर, नेक्स्ट मंथ जब आप मद्रास आएंगे, वहाँ ब्रिटेन की अभ्यासी मिसेस वेरा डेविस ने आपको डिनर के लिए इनवाइट किया है। मेरे पास उनका प्यार भरा खत आया हुआ है। हम कुछ वक्त से सोच रहे हैं तुम्हें अपने पहने हुए कपड़े दें। मास्टर के पहने हुए कपड़े में चार्ज होता है। अगर तुम्हें कभी काम करने में दिक्कत हो तो उनको पहनोगे तो तुम्हें मदद मिलेगी। अब हम तुम्हें अपना पहना हुआ एक शॉल देंगे। ये शॉल कभी हम पहना करते थे, इसे हमने अपने हाथों से धोया है। Thank you, Mrs. Vera Davis, for inviting Babuji and me for this wonderful dinner at Hotel Konimara. Oh, it's nothing, Chari. I have been waiting to be with Babuji ever since I started from England. I'm so happy now, so happy. Babuji, are you comfortable? Please, make yourself comfortable, please. Thank you. So, Babuji, why don't you come to England? I'm inviting you. No, this is not possible. I was requesting Babuji for last 3 years about this, but his health is not permitting. Okay, if you invite me, I will come. Babuji, आपसे होगा? अगर ईश्वर ने चाहा तो होकर रहेगा। See, I am 71 years old now. It is extremely important for me to complete my master's work. I can go on a journey now, because in future I do not know if it will become impossible for me to work. It is necessary for me to go this time. In fact, by the grace of Lalaji, you are there to take care of me. In future also, Master will only decide regarding this. When I am no longer able to go on such journeys, I will send you only. Babuji, hai kya? बाबूजी, ये वेल्लोर से टेलीग्राम आया है केसी नारायण का, आप इस पर साइन कर दीजिए। अप्पा इज शिफ्टेड टू वेल्लोर, हिज हेल्थ इज डिटीरियोरेटिंग इन एक्यूट पेन एंड सफरिंग, नॉट एबल टू रिकॉग्नाइज एनीबॉडी, प्लीज कम बाबूजी। क्या हुआ बाबूजी? आप इतने परेशान क्यों दिख रहे हैं? अभी तो बसंत पंचमी आने में पूरे 15 दिन हैं। बाबूजी का तार आया है, आप इस पर साइन कर दीजिए। धन्यवाद। अप्पाज हेल्थ इज नॉट इम्प्रूविंग एट ऑल, सीम्स ही हैज लॉस्ट हिज विल टू लिव। बाबूजी प्लीज कम टू वेल्लोर। योर्स, केसी नारायण।
साहब, डॉक्टर केसी वरदाचारी की तबीयत बहुत खराब है। रामचंद्र, तुम उनको देखने तिरुपति नहीं जाओगे। मैं इसकी इजाजत तुम्हें नहीं देता हूँ। अगर तुम वहां गए तो अपनी जिंदगी उन्हें दे डालोगे। साहब, लेकिन डॉक्टर साहब जैसा आदमी कहाँ मिलेगा? अपने आप को देखो, उनको किसने बनाया? क्या तुम उनके जैसा दूसरा नहीं बना सकते हो? साहब, लेकिन वो इतने पढ़े लिखे थे, ऐसा आदमी कहाँ मिलेगा? जरा अपनी किताबें पढ़कर देखो। लालाजी साहब ने हमें डॉक्टर वरदाचारी के पास जाने से मना कर दिया। उन्हें मालूम है हम अगर वहाँ जाएंगे तो हम अपनी लाइफ उन्हें ट्रांसफ़र कर देंगे। हमने बहुत मनाया मगर उन्होंने साफ साफ लफ्ज़ों में वहाँ जाने से मना कर दिया। उसने भी मना कर दिया। क्या हुआ बाबूजी? हमने बिहार के एक सेंट से इंटर कम्यून किया था और उससे गुजारिश की थी कि वो डॉक्टर वरदाचारी को अपनी कुछ लाइफ ट्रांसफ़र कर दे, पर उसने कहा कि मैं ये काम क्यों करूं। बाबूजी हैं क्या? उनके लिए ये तार आया है वेल्लोर से। वेल्लोर से पत्र आया है। अप्पा पास्ड अवे लास्ट नाइट एट 9 PM एट वेल्लोर हॉस्पिटल। केसी नारायण। आखिरकार हम डॉक्टर वरदाचारी को लिबरेट करने में कामयाब हो गए। सुलोचना, आज मैं ऑफिस से जल्दी आ जाऊंगा। तुम तैयार रहना, शाम को बाबूजी आ रहे हैं कस्तूरी बहन जी के साथ। हम उनको एयरपोर्ट पे रिसीव करेंगे। आज वो उमेश के यहाँ जाएंगे, पर कल हम उनको गायत्री आने का निमंत्रण देंगे। ये तो बहुत अच्छी बात है। अच्छा, मैं चलता हूँ। डिस्ट्रॉय योर ओन क्रिएशंस एंड गॉड कम्स। For everything, there is a base. If you destroy this base, divine base comes. Satisfaction is your own production. And peace is the production of God. Restlessness is pregnant with rest. Look here. Another thing I am telling you. A jnani is one who does not lament over the past and is grateful over the present. An intellectual is inwardly talented. Intelligence is inward tangibility.
Master, I have thought quite long. When meditation is the deepest and devotion is complete, one corner of my mind seems to throw up doubts, asking questions such as, how do you know your master is not deceiving you? How do you know that your feeling and experiences are real? Perhaps the old man is using you for his own purpose. And all this is sheer humbug. When there is much devotion, then emotion also begins to be there. And Lalaji Sahib has said that emotion, instead of being associated with the Atma, keeps the connection with the Self, and then such ideas are born. बाबूजी, आप हंस क्यों रहे हैं? लाला जी साहब कह रहे हैं कि हमें उस लड़की का भी ख्याल रखना चाहिए। तुम्हें पता है वो किसकी बात कर रहे हैं? उनका इशारा हमारी बहू सुलोचना की तरफ है। देखो भाई, हम तुम दोनों को सिटिंग देना चाहते थे, मगर लाला जी साहब कह रहे हैं कि तुम उन्हें हमारे पास भेज दो। Please start. That's all. देखो, तुम पहले से ही बहुत भरे हुए थे और जो अंदर था वो बाहर नहीं आ रहा था। जब हम ये सोच ही रहे थे तो लाला जी ने हमारा ये काम कर दिया। भाई पार्थ सारथी, याद है ना, वहां हमें वीजा के लिए अर्जी देनी है। हाँ बाबूजी, परसों हम लोग यूके कॉन्सुलेट वीजा की अर्जी देने चलेंगे। Where is the lift? We don't have a lift in the building. Where can I use a telephone? We have telephone facility this way. Babuji, मुझे call करना है। तो मैं 2 मिनट में आता हूँ। हम यहीं रुकते हैं। जी, आप यहीं रुकिए। Where is the elderly gentleman who came with me? He just went up. Went up? Yes. Alone? Yeah.
अरे बाबूजी, आप यहाँ? भाई पार्थ सारथी, ये दफ्तर कहाँ है? बाबूजी ये तो फिफ्थ फ्लोर है, दफ्तर तो फोर्थ फ्लोर पर रह गया। चलिए चलें। आज अगर इस बिल्डिंग में छठा फ्लोर भी होता तो बाबूजी वहां भी पहुंच गए होते। हम भले ही कमजोर हों या अनपढ़ हों, मगर जरूरत पड़ने पर कुछ भी कर सकते हैं। सुरिंदर जी, बाबूजी का आगे क्या प्रोग्राम है? बाबूजी कल जा रहे हैं सुबह 6 बजे बॉम्बे फ्लाइट से, और वहाँ पे सेठ वल्लभ दास जी के यहाँ ठहरेंगे। वो जो अपने प्रिसेप्टर इंचार्ज हैं, अपने बॉम्बे के ही हैं। और फ्राइडे को रात को 1:20 पर एयर इंडिया की फ्लाइट से कैरो जा रहे हैं। अच्छा, लाइए मुझे दीजिए। Please start meditation. Thank you, Dina. I tried to get you a basket of good Alfonso mangoes, but the airport authorities did not allow it because mango is a protected crop here. Never mind, Papuji. Dina, I want to make sure that I visit some of the important sites for one reason. When I shall return to India, people will ask me, where have I been? What have I seen? Whether I have seen such and such place or not? And if I tell them that I have not, they will think what a fool I am. So I want to visit some of the places. Sure, Babuji. Babuji, I and sister will make the necessary arrangements. Today is a rest day. But few people are coming to meet you in the evening. They are Mr. Racco, Mr. Anthony Credi and Mr. Hussain. Very well. I will get something for you. Babuji, how do you enjoy your stay here in France? We should not enjoy, but people should enjoy us. Saints are not for enjoyment. They are the target of world's sorrows. Babuji, you being a great spiritual master, so how could you not heal yourself when you fell in the toilet of Andre's house? Well, you have asked a very intelligent question. I am telling you, my difficulty is that I am not aware of my body. Secondly, my master used to suffer from the abscess and used to have an excruciating pain. And when he was under severe pain, he used to sing song, praising God. He said, well, when I am in such a great pain, I have to groan or moan or make some noise. So instead of doing these weak things, I prefer to sing praises of the Almighty and relieve my pain. How great was my master's submission to divine will. He could have cured his pain in 1 second, but he thought that it has been given by God. And so there must be some purpose in it. Sister, can you tell me what transmission is?
I think, Master, it is the passing of the highest consciousness into the heart of the Abhyasi. It is a good definition. But I will tell you my definition. According to me, transmission is the utilization of the divine energy for the transformation of man. Thank you, Master. Master, what is this world? Exaggeration of reality. Or we can say, it is a sense object. The world is a sense object. Babuji, you came to Denmark after Egypt and France. How was your experience there? I met a person in Nice, who went to Tibet and had an operation for opening his third eye. I admire him. He was prepared to bear all the pain for that. Look here, the Greek philosopher says, know thyself. But I say, forget thyself. What is the use of knowing myself? I already know what I am, but I have to know what I must be, what I ought to be. That is the purpose of life. Babuji, I have been doing mantra meditation. Which is better, mantra meditation or your method? It all depends on your experience. If you find you are improving in your method, then continue it. If not, search for another method. Babuji, here it is beautiful sunshine, and you've come in the spring. We can't help thinking of God. Well, I will tell you. It is we who spoil this world by our wrong thoughts and actions. Every thought leaves its impression on the atmosphere. If anyone can read it, he can see that the thoughts are flowing in a difference. If you go to a slaughterhouse, or if you go to a church or temple, our duty is to leave the world as a better place than the way we found it when we came into it. Then we are cooperating with the nature. Now we are going against the nature. That is why there is destruction. Babuji, 我现在有一个问题，我该干什么呢？ She faces problems in her regular work. You keep thinking of the past all the time, and that is interfering in your work. How to have faith or develop it in oneself? Really speaking, faith is not necessary. What we have to do is to trust someone and begin. And then, if you find you are progressing, faith will automatically develop. And what is conscience? Now sister is thinking of the past again. It is really made of four levels. Manas, Buddhi, Chit and Ego. When all these are balanced and merge into one original thought, that is the real conscience. Babuji, some say that Guru is inside. I will tell you, God is the only Guru. Okay. All others are working under him. Really speaking, if a man says he is a guru, he is not speaking the truth. He is actually usurping the position of God. Thank you. Now sister is again lost in her past. Babuji, what is truth? And what is the goal of human life? Babuji pooch rahe hain satya kya hai aur manushya ke jeevan ka antim laksh kya hai? I have written in my book, Reality at Dawn. Have you read? Yes. In Reality at Dawn, I have written, the end of religion is the beginning of spirituality. The end of spirituality is the beginning of reality. The end of reality is the beginning of bliss. Bliss, you know? Anand bliss.
When that too is gone, then we have reached our goal. That is the goal. Babuji, what is moksha? Moksha. In my same book, I have written, there are 23 circles which we have to cross to reach the center, which is our goal. Center is our goal. Moksha is between second and third circle. Okay. My master has said mukti and moksha are two different things. Mukti is a salvation, temporary respite from the cycle of birth and death. Whereas moksha is a permanent freedom from the cycle of birth and death. It is a liberation. And it is the end of all our miseries. That is why we do not take anything less than liberation as our goal. Although there is a lot that remains beyond. Thank you, Babuji. अपनी बनाई सब चीज़ों को हमें खुद ही ख़त्म करना होगा और ये हमारी चीज़ें क्या हैं हमारे संस्कार जिनकी वजह से हम उलझनों में फंसे रहते हैं और दूसरी रुकावट है हमारे दुख और परेशानियाँ बजाय हम अपनी इच्छाओं को कम करने के हम ये सोचते हैं कि हमारी इच्छाओं की पूर्ति से हमें दुखों से छुटकारा मिल जाएगा लेकिन ये परेशानियों का सही हल नहीं है लाला जी साहब कहते थे रूहानियत के लिए गृहस्थ आश्रम सबसे अच्छा है सबसे अच्छा ट्रेनिंग ग्राउंड है वो हमें सब्र सिखाता है सब्र बहुत ज़रूरी है रूहानियत में तो लाला जी साहब कहते थे गृहस्थी में हम सब्र सीखते हैं बाबूजी स्पिरिचुअलिटी में आगे बढ़ने के लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या है संकल्प श्रद्धा विश्वास ये तीन चीज़ें रियलाइजेशन के लिए बहुत ज़रूरी हैं रूहानी जीवन में गुरु के लिए श्रद्धा बहुत ज़रूरी है लेकिन कुछ लोग श्रद्धा का गलत मतलब निकालते हैं वो ये सोचते हैं कि श्रद्धा हमारी सारी दिक्कतों का हल है हम चाहे किसी रास्ते को चुन लें किसी गुरु को पकड़ लें अब तुम बताओ दिल्ली की ट्रेन में बैठ कर हम कलकत्ता जा सकते हैं क्या हैं वैसे तो आप गुरु को किसी भी रूप में ले सकते हैं लेकिन हमारा मानना है कि गुरु को माँ के रूप में लेना सबसे अच्छा है अगर आप आध्यात्मिक माँ के रूप में गुरु को लेते हैं तो गुरु के लिए मोहब्बत गुरु के लिए इज्जत और सरेंडर सब अपने आप आ जाता है अच्छा तो आध्यात्मिकता में गुरु को माँ के रूप में लेना माँ के रूप में लेना सबसे अच्छा है बाबूजी सम मिल्क फॉर यू थैंक यू जी ने हमसे पूछा क्या तुमने भगवान विष्णु के दर्शन किए हैं हमने कहा नहीं तो उन्होंने कहा जब तुमने दर्शन नहीं किए तो दूसरों को कैसे कराओगे तुम सबको गलत रास्ते पे ले जा रहे हो इससे हमारी हिंदू धर्म की मान्यताओं का पता चलता है बाबूजी कल डेनिश रेडियो नेटवर्क वाले आपका इंटरव्यू लेना चाह रहे हैं तो उनको हाँ कह दूं हाँ कह दो मगर बात तुम्हें करनी पड़ेगी उनसे नहीं बाबूजी आप बात करिएगा अच्छा थोड़ा सा बोल देंगे हम बस अच्छा ठीक है बाकी तुम्हें करनी पड़ेगी बात अच्छा तो उनको हाँ बोल दूं हाँ ठीक है बाबूजी आई वार्म वेलकम टू द डेनिश रेडियो नेटवर्क इट्स एन ऑनर टू हैव यू हियर विद अस टुडे विद योर परमिशन आई लाइक टू बिगिन द इंटरव्यू व्हाट इज द पर्पस ऑफ ह्यूमन बीइंग ऑफ ह्यूमन एग्जिस्टेंस The only purpose is realization, to know our own nature, which is divine. What my master is saying, the purpose of human life is to realize the divine nature of man. Mm-hmm. And by his teachings, it is possible to realize it in this life. But to realize God or the divine nature,
Is that to be God? Nobody can be God. There is only one God. And nobody can be God other than Him. But we can be God-like. What are we supposed to do? The basic thing is that mind is like a vehicle to develop ourselves. It is also an instrument of degeneration or fall. According to our system of Raj Yoga, called Sahaj Marg, my master says the only way to do it is to direct it in a new direction, to orient it towards its proper goal, that is, divinization of man. Babuji, can you tell us something about transmission? Transmission is something that is unique to our system. My master defines transmission as the utilization of divine power or energy for the transformation of human being. This was made possible by his own master, who discovered that a human can transmit if he has contact with the ultimate source of energy. And my master does the same. How these transmissions work on you, can you explain it a little? It brings out the divine energy into you. When divine energy of this nature is brought into you, it functions. But how does it work on you? You mean myself? Yes. Where in myself, it brings me to the balanced state of mind. Unbalanced character is lost. These are the effects of transmission. Can you feel it? Yes. If we are sensitive, we can feel it. And suppose even if you do not feel it, the changes which will occur will convince you of the effect of the transmission. Yes, I understand. Now, may I ask you another question? It may be a silly question, but can you explain how you are? I am what I ought to be. But I am what I am. How is it different? This is a good question. We all are what we are, but we are not what we ought to be. This is the real difference. The words freedom, to be free, what do they mean? When you are free from freedom, that is the real freedom. Free from freedom? It can be explained like this. In a real state, you are not conscious of freedom or bondage. When we say we are free, we are actually comparing it with the previous state of bondage. So you know, it is a comparative. But in the absolute state, there is neither freedom nor bondage. What is your opinion about sannyasa? Sannyas is not necessary. Why not, Babuji? Because when they go into the forest, they keep thinking of their families and children and so on. Then why should we go to the forest? We should remain here and discard what is happening. Do you feel any contact with the grand old master? There is always contact. How? In the way it should be. This is actually a spiritual contact. My grandmaster is no more in the physical plane. He passed away into the Mahasamadhi in 1931, but there is still contact between him and my master. Babuji, what other countries are you planning to visit? I, along with Parth Sarathy, will go to the Britain and then to America. Charji, the tape in the recorder is complete. We have to end here, but there are so many more questions to ask. Babuji, a heartfelt thanks for joining us today. It's been a real honor to have you here with us. Dhanyavaad. Oh, Babuji, would you like to have some chapati? Chapati? I'm telling you, sister, I'm not very fond. But if you shall give me, I will have. I have a cook, and she can cook very good Indian food. She's not here at the moment, but she's coming on Friday. So on Friday, we will have chapati. All right. Ye theek rahega. Kal subah bread kam khana. वैसे भी तुम्हारी सेहत के लिए अच्छी नहीं है और कल हमें चपाती भी मिलने वाली है
Babuji, you're already here. Oh, Sister Veera, I had nothing to do. So I thought I will come in and sit here. Okay, so I'll bring you the food immediately. You don't worry. We are just sitting here. Okay. Babuji, we have been cooking chapati all day now for you. I hope you will like it. Thank you, sister. This is for you. Chapatis, especially for you. Thank you, sister. ये चपाती तो नहीं लगती? साहब पापड़ हैं, लेकिन कुछ कहिएगा नहीं, इनको बुरा लगेगा. Please have some. Sister, I am suddenly feeling some ache. Really? I will go. What about the chapati? Sister, if I feel light, I shall have later. Chariji, please have some chapati. How could I eat if my master is not eating? I'll eat with him. Don't worry. Cherry, what is this thing you're serving us? This is chapati. And what was the thing that we gave you the other day? That was papad. आज हमारे यूएस का 3 हफ्ते का टूर खत्म हो रहा है. डॉक्टर सिंह, आपकी हेल्प के बिना ये पॉसिबल नहीं था. Cherry, how cruel are you? You are taking our master away from us. Can't he stay with us for some more time? Dr. Singh, I understand your love and concern for Babuji. But we must leave. Master will be in Europe for some time. And the tour is long. And I'm concerned about his health. But the good thing is that the flight to Copenhagen is direct. We will have to leave. Philosophy gives happiness from without, and I give happiness from within. But by talking, I also give happiness from without. So I give happiness from both within and without. Master, you know the protons and neutrons in the nucleus of an atom. Are they ultimate particles, or is there anything beyond? Well, I'm telling you, if these particles were simple at the base, and also simple outside, they would be God. Master, what is wisdom? It is the proper utilization of the power of God. Babuji, you talk of spirituality, but science has made so much progress. Scientists today can even show what an atom looks like. Pen or paper leke aao. Ji. Is this how it is supposed to be? Babuji, how did you know this? They told me you only studied to class 6. This model is part of Bohr's theory. You need to be at least a graduate to understand this. Well, this is spirituality. While you were talking, I penetrated matter. Babuji, are you leaving us again?
And going to Germany? Yes, sister. I have work there. Wherever Lalaji says, I go. Look here. It is really not my decision, but his. Master, I can recognize Abiyasis just by looking at their eyes. How? I've noticed that Abiyasis in the mission in India have happy eyes. Master, are you happy? Really speaking, I have not tasted the effect of happiness. I cannot remember ever being happy. But of course, I can define happiness. One who is happy under all circumstances is happy. But I am telling you one thing. Happiness is heavier than tranquility. I think pain is near to God. That is my idea. But of course, I may be wrong. But look here, sometimes when I'm in great pain, I also growing, there is some peculiar enjoyment in it also. Master, is it necessary to have pain to get closer to the God? It is not necessary. It is for me alone. My master used to suffer from great pain. He had abscess of the liver and he used to suffer very much. But when he was in great pain, he used to sing. I asked him why. He told me that when one is suffering, he has to make some noise. So why not sing and make some noise? My master once told me he could have removed his trouble in 1 minute. But he did not do so because he thought it was given to him by God. And he felt there must have been some reason to it. This was my master's submission to the divine will. Master, what is nature of fear? Fear is the hallucination of wisdom. If wisdom is right, there can be no fear. Women are the hallucination of men. Babuji, please, can you explain? Parth Sarthi, ab tum inko samjhao. In my opinion, it is true because it is man who endows all the romantic qualities to woman and in the process becomes a poet, comparing her hair to a rain-laden cloud, her eyebrows to bow, and her eyes to stars and so on. All this man creates in his imagination without any real relevance to reality. And so women certainly is the hallucination of men. I think that is well explained. Do you think hallucination is Maya? No. Maya is normally said to be illusion. But I do not agree with this. I think Maya is the power of God. When we do not understand how this power works, we think it is Maya. So really speaking, it is our ignorance. Intellectuals borrow knowledge. Divine personality creates knowledge. Master, I came with lots of questions, but I don't remember them now. You came with questions. The questions are washed away, and now only you remain. Namaste. बाबूजी आपकी हुक्के वाली बास्केट जो जर्मन एयरपोर्ट अथॉरिटीज़ ने खो दी थी वो मिस्टर मूर्ति ने ट्रेस कर ली है भाई ये तो बहुत अच्छा हुआ मैं हुक्का बना कर लाता हूँ ठीक अच्छा मास्टर व्हाट इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट फॉर द डेवलपमेंट ऑफ स्पिरिचुअलिटी आई वॉन्ट हार्ट लाइक एन इंडियन एंड माइंड लाइक एन यूरोपियन यू अंडरस्टैंड I have said somewhere that God has no mind. He has no mind. If he had a mind, he would also form sanskaras. Bhai, wo kaha gaya hamara. Tum hukka le aaye. Ji, lijiye. Lao. Babuji,
We'll go to see Switzerland tomorrow. What is there in Switzerland to see? Mountains, trees, I have seen them all. While on the train. Geneva, I have seen. So I know what Switzerland is like now. Master, how to define God? If you take away all the adjectives in this world, then what is left is God. Babuji, why has God created this world where there is so much troubles and miseries? I will tell you. If energy does not manifest itself, it will solidify and lose itself, and God would be no more. So to preserve his life, God set forth energy and creation resulted. कौन है वहां? तुम यहां क्या कर रहे हो? पार्थसारथी, तुम्हें हमारे बिस्तर पर आने से पहले हमारी परमिशन लेनी चाहिए। बाबूजी, आप किससे बात कर रहे थे? अरे कुछ नहीं, वो एक भूत था, हम सोच रहे थे कि यहां कैसे आ गया। पार्थसारथी, तुम्हें भूतों से डर लगता है क्या? हाँ बाबूजी। तुम्हें उनसे काम लेना सीखना चाहिए। अगर तुम चाहो तो हम एक ब्रह्म राक्षस को यहां बुला सकते हैं, जो भूतों में सबसे ज्यादा ताकतवर होता है, और हम दिखा सकते हैं कि उसके साथ क्या किया जा सकता है। बाबूजी, वो तो ठीक है, पर फिर कभी सीख सकते हैं। असल में मुझे रात में बाथरूम में जाना पड़ता है। Chari, it was long and tiresome journey for you. Yeah, it was very long and tiresome journey, and that too without food and water. Overall, it was a 5-hour journey, very tiresome for the master. He was dead tired at the end of his enormous resistance. I am wondering how Babaji took so much strain. Babaji was in extremely bad situation. He shocked and frightened me to the core, saying, I hope I shall reach home safely. And you know, at the terminal, he was hardly able to walk. I fear that Master is almost in the state of collapse, so let me call the doctor immediately. कौन है ये? बाबूजी डॉक्टर हैं, आपका चेकअप करने आए। डॉक्टर जी, इंजेक्शन तो नहीं लगाएंगे हमारे? नहीं बाबूजी, इंजेक्शन नहीं लगाएंगे, रूटीन चेकअप है। You seem to be in great pain, but you don't show it in your face. Who is he? He's my spiritual guru. Oh, I'm so lucky to meet him. You will be fine, sir. I've given you some medicines, and you'll be fine in a few days. Please, he must have complete bed rest. Call me in a few days. लाला जी साहब की कृपा से आज हमारी तबीयत बिल्कुल ठीक है। बाबूजी, आपकी तबीयत एक पल में बिगड़ जाती है और एक पल में ठीक भी हो जाती है। ये सब लाला जी साहब की कृपा है। पार्थसारथी, हमें यहाँ आए कितने दिन हो गए? बाबूजी, लगभग 2.5 महीने हो गए हैं, और इस 2.5 महीने में हमने यूरोप और US की यात्रा करी है, और जो कि काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल रही है।
हमारा भी यही मानना है। ये सब लाला जी साहब का आशीर्वाद है। बाबूजी, इटली में आपकी बार काफ़ी प्रोग्रेस होने के आसार हैं। जो वहाँ पर कमेटी बनाई है वो काफ़ी अच्छी है और उससे मिशन में काफ़ी प्रोग्रेस होगी। हमारा भी यही मानना है। देखो, ये सब लाला जी साहब की कृपा है। बाबूजी, अब तो बस कुछ ही दिन बचे हैं। 2 जुलाई को हम लोग वापस इंडिया जा रहे हैं। हो गया बाबूजी। देखो भाई पार्थ सारथी, इस यात्रा से तुम्हें भी बहुत फायदे हुए हैं। क्या बाबूजी? कम से कम 3 नए काम तो तुम सीख गए हो। बाल काटना, कपड़े धोना, खाना बनाना। अगर किसी वजह से तुम्हें नौकरी से निकाल दिया गया तो कम से कम ये 3 काम करके तो तुम अब पैसे कमा लोगे। बाबूजी, आप शायद कुछ काम कर रहे थे। भाई तुम प्रिसेप्टर हो, तुम्हें रीडिंग कैपेसिटी दी गई है। तुम बताओ हम क्या कर रहे थे। बाबूजी, आप प्रेजेंट में तो काम नहीं कर रहे थे। शाबाश। अब ये बताओ कि हम पास्ट में थे या फ्यूचर में। बाबूजी, आप शायद फ्यूचर में काम कर रहे थे। बहुत अच्छे। ये बताना सबके लिए बहुत मुश्किल है कि पास्ट में थे या फ्यूचर में। असल में हमारे पास इस वक्त कुछ समय खाली था और हमें खाली बैठने की इजाज़त तो है नहीं, तो हमने सोचा कि जो महाप्रलय के समय पर्सनालिटी आएगी उसका कुछ काम कर दें। बाबूजी, महाप्रलय के समय डिस्ट्रक्शन कैसे स्टार्ट होगा? महाप्रलय के समय ध्रुव तारा अपनी जगह से कुछ हिल जाएगा और शक्तिशाली ऊर्जा उसमें से निकलेगी और धरती का विनाश कर देगी। धरती का विनाश उत्तर की दिशा से शुरू होगा, पर यह बहुत आगे की बात है, अभी इसके बारे में हम कुछ बताना नहीं चाहते। Have assembled here on a very auspicious occasion to celebrate the birth centenary of our great master Samarth Guru Sri Ramchandra Ji Maharaj of Fatehgarh UP. We should utilize this occasion in getting into the master and master alone, which will act as food and tonic for spiritual elevation. Remembrance should be in a way that we feel the thought of remembrance oozing out from the object everywhere. It is the real remembrance which mortals can have. It is a play for our good. Now a new chapter opens in the web of life. बाबूजी बड़े खुश हैं, बहुत खुश हैं। परसों करीब 1 बजे हम लोग बात कर रहे थे। उनकी आंखों में आंसू थे और वे कह रहे थे, बेटी जब हमने मिशन की शुरुआत की थी सिर्फ 3 या 4 लोग थे और तब हमने सपने में भी नहीं सोचा था कि हम मास्टर की 100वीं सालगिरह 1,500 लोगों के साथ मनाएंगे। यहाँ के लोगों ने काफ़ी काम किया है। जब आप महीन आवाज़ करते हैं तो आप ब्रह्मांडीय सुर से नहीं मिल पाते, उससे कुछ नीचे रह जाते हैं। बाबूजी, 7 नोट? हाँ 7 नोट, पर अब तो हमें याद नहीं कि क्या होते हैं। अब तो आपको बताना पड़ेगा बाबूजी, सिर्फ ये कहने से क्या होगा। लाला जी साहब ने बताया कि जब पिंडीय सुर ब्रह्मांडीय सुर में मिला दिया जाता है तब वो इफेक्ट पैदा होता है। अब ये आई करके तो हमसे बताया नहीं जाता।
बाबूजी अब तो आपको गाके ही सुनाना होगा। अब हमारा सुर नहीं लगता बाबूजी, अब तो आपको गाना होगा। गाना ही होगा। अच्छा कोशिश करते हैं। दीनन दुख हरन नाथ दीनन दुख हरन नाथ संतन हितकारी दीनन दुख हरन नाथ दीनन दुख हरन नाथ संतन हितकारी दीनन दुख हरन नाथ। द सेंटेनरी हैज बीन फाइनेंशियली अ ग्रेट सक्सेस। डोनेशन रिसीव्ड 47,002 rupees. Souvenir advertisements 69,658. Batch sale taken to general account. Souvenir sales 7,470. Total 1,24,130. Total expenses 36,075. Profit to mission 88,000 rupees. Master has instructed that the profit should be earmarked as the nucleus of a separate fund for the construction of a mission ashram at Madras. आज हमारी पीठ में बहुत दर्द है और पेट भी खराब है। खट्टी डकारें आ रही हैं। बाबूजी, आपको इतनी सारी तकलीफें हैं फिर भी आप यहाँ रह करके सब अभ्यासियों का ख्याल रखते हैं। आप किसी अच्छे डॉक्टर से अपना इलाज क्यों नहीं करवा लेते? हम बसंत के बाद मद्रास जाके किसी अच्छे डॉक्टर से जांच करवाएंगे। ये अच्छा रहेगा बाबूजी। अरे आप आ गए। बाबूजी की तबीयत बहुत खराब है। आज शाहजहांपुर से ग्रेस किम्बरली भी आए हैं। उन्होंने बताया कि बाबूजी की तबीयत बहुत खराब है। उनके पेट और पीठ में भी काफी दर्द हो रहा है और अल्सर का दर्द भी बढ़ता जा रहा है। ये तो बड़ी चिंता का विषय है। साथ ही साथ उनका खाना पीना भी काफी कम हो गया है जिससे काफी कमजोरी भी आ रही है। मुझे तो बहुत चिंता हो रही है। अरे सुनिए, शाहजहांपुर से प्रकाश का टेलीग्राम आया है। पढ़ो। फादर्स इलनेस परसिस्ट्स, कंसल्टेशन नेसेसरी, प्लीज कम। माय ब्रदर मेमानी जो शाहजहांपुर में है उनसे बोलता हूँ कि सिचुएशन का पता करें और मुझे टेलीग्राम करें। Father admitted in the Vivekanand Hospital in Lucknow. आओ पार्थ सारथी। अब तबीयत कैसी है बाबूजी? अब ठीक है। भैया अच्छा हुआ आप आ गए। बाबूजी की तबीयत बहुत खराब हो गई थी और मैं कई दिन तक सो भी नहीं पाई। अब आप आ गए हैं तो इन्हें अपने साथ मद्रास ले जाकर पूरा चेकअप कराएं और अच्छे से इलाज कराइएगा। हमें कल शाहजहांपुर जाना है। आप लोग हमें अब डिस्चार्ज करवा दें। लेकिन बाबूजी, डॉक्टर्स ने अभी आपको डिस्चार्ज करने से मना किया है। हमने आज काशीराम को भी बुलवा लिया है। आप लोगों को हमें डिस्चार्ज करवाना ही होगा। पार्थ सारथी, हमें मालूम है कि तुम हमें मद्रास ले जाने के लिए आए हो। हम मद्रास ज़रूर चलेंगे मगर ज़रा हमारी तबीयत कुछ ठीक हो जाए जो शाहजहांपुर जाकर ही हो सकती है। वहाँ जाकर हमें एक बहुत ज़रूरी काम भी करना है और इस काम को किए बगैर हमें चैन नहीं आएगा। चलिए। बाबूजी किस काम की बात कर रहे हैं? एक काम तो ये कि बाबूजी सर्वेश की शादी करवाना चाहते हैं।
अब सर्वेश यहाँ मौजूद है तो बाबूजी चाहते हैं कि उनकी शादी तय कर दें। और दूसरे काम के बारे में बाबूजी ने कहा, अपना रिप्रेजेंटेटिव बनाने के लिए उन्होंने पहले से ही पार्थ सारथी को चुन लिया है। इसके बारे में अभी उन्होंने किसी को बताया नहीं है, शायद वो इसी के बारे में कह रहे होंगे। मेरा डर सही था। मुझे जान के खुशी हुई कि बाबूजी ने मुझे अपना रिप्रेजेंटेटिव चुना है, पर यह सोच के काफी चिंता होती है कि यह काम बड़े उत्तरदायित्व का है। बाबूजी, आप मद्रास से जैकी और डॉन को बुला लीजिए। वो दोनों ट्रेन्ड और रजिस्टर्ड नर्स हैं, आपकी अच्छे से देखभाल कर सकेंगे। हाँ ठीक है। तुम्हें याद है हमने कहा था कि हमें एक बहुत ज़रूरी काम करना है। अब हम चाहते हैं कि तुम मिशन का काम अपने ऊपर ले लो। बेशक हम रहेंगे, लेकिन हम कुछ और काम करेंगे। एक बात और हम बताते हैं, पिछले 4-5 साल से जब भी हम रिप्रेजेंटेशन के बारे में सोचते हैं, हम पाते हैं कि वो साउथ से ही होगा। अब वक्त आ गया है, हमें अपना रिप्रेजेंटेशन कर देना चाहिए। किसी भी काम को टालना नहीं चाहिए, हर काम अपने वक्त पर होना चाहिए। पार्थ सारथी, हम तुम्हें अपना रिप्रेजेंटेटिव बनाना चाहते हैं। मास्टर, ना तो मेरे अंदर काबिलियत है और ना ही कोई इच्छा। देखो, तुम लाला जी की पसंद हो और हमारी भी। ये लाला जी की कृपा है कि इतने कम वक्त में लोग तैयार कर दिए जाते हैं और काम में लगा दिए जाते हैं। लाला जी की कृपा से सब ठीक हो जाएगा और मिशन हर जगह फैलेगा। यह अभी भी फैल रहा है और फैलता ही जाएगा। अब तुम ये बताओ, हम अपना रिप्रेजेंटेटिव बनाने के लिए किस शब्द का इस्तेमाल करें, अपॉइंटेड या कुछ और? बाबूजी, नॉमिनेट वर्ड ज़्यादा बेहतर रहेगा। हाँ ये ठीक है, यह सुनने में भी अच्छा लगता है। हमने इसके बारे में बाबू रघुनंदन प्रसाद जी से भी बात कर ली है। वो माया के ससुर हैं और बड़े काबिल इंसान हैं। अब तुम समझ रहे हो ना हम क्या कहना चाहते हैं। तुम्हें साइन कागज भी हम भेज देंगे, लेकिन हमें अभी ये सोचना है कि हमें इस बारे में अभी सबको बताना है या नहीं। शाहजहानपुर, 19th March 1974। माय डियर पार्थ सारथी, आई हैव इशूड अ सर्टिफिकेट विच आई एम सेंडिंग विद दिस लेटर। प्रिजर्व दिस सर्टिफिकेट एज वैल्यूएबल डॉक्यूमेंट। You start working, giving translation to the East and West and helping the men throughout the world. When I compare myself with you, I find that I have got an enormous power here and I reveal myself. I am bewildered how to infuse so much power. It is my master and my master alone who will make the way for it. Your affectionately, Ramchandra. I hereby nominate my disciple Shri P. Rajgopalachari as my representative to work for the mission as president in Sahaj Marg system. As long as I live, I will be doing my job. Afterwards, he will enjoy full-fledged authority given by the constitution and by laws of the mission. May God's grace shower through him to all mankind. मदुरई में एक सत्संग के दौरान मेरे मन में ये भावना आई कि आज तक मिशन और मेथड के बारे में तो बहुत लोगों ने लिखा है, पर अभी तक मास्टर के बारे में किसी ने नहीं लिखा। क्यों ना मैं गुरु दक्षिणा के रूप में बाबूजी के बारे में एक किताब लिखूं
और मुझे ऐसा लगा जैसे बाबूजी कह रहे हैं कि ये एक बहुत अच्छा आइडिया है। मैं आज से ये किताब लिखना शुरू कर रहा हूँ और हर चैप्टर को ख़त्म करके बाबूजी को भेजता रहूँगा और मैं इस किताब को माय मास्टर कहूँगा। नमस्ते। प्रणाम बाबूजी। प्रणाम। आपका सफ़र कैसा रहा? कोई तकलीफ तो नहीं हुई? सफ़र एकदम अच्छा रहा। अभी क्या बजा है? 10 बजा है बाबूजी। अभी आश्रम साइट पे काम भी देखने जाना है। आप जज साहब को एक सिटिंग दे दीजिए। मुझसे तो नहीं कह रहे होंगे, मुझे तो प्रिसेप्टर बने हुए अभी सिर्फ एक ही महीना हुआ है। मैं भला जस्टिस एमएल चतुर्वेदी जैसे पहुंचे हुए आदमी को क्या सिटिंग दूंगा? गुप्ता जी, बाबूजी आपको सिटिंग देने के लिए कह रहे हैं। मुझे बाबूजी? हाँ जी बाबूजी, मैं इनको क्या सिटिंग दूंगा? बस ये है कि बूढ़े आदमी हैं, कहीं 20-25 मिनट से ज़्यादा बिठा रखा तो अच्छा नहीं होगा, और अगर कम किया तो कहेंगे कि क्या प्रिसेप्टर है। ये तो अच्छा है कि मैंने टाइम का अंदाज़ा करने के लिए हाथों में गिनना सीख रखा है। हाँ, मैं यही करूँगा। प्लीज़ स्टार्ट मेडिटेशन। That's all. बहुत बढ़िया, ठीक 22 मिनट हुए हैं। अरे चलो, अच्छा है गिनने की विधि तो काम आ गई। तुम भी चलो साथ में। आपकी सिटिंग कैसी रही? ट्रांसमिशन की क्वालिटी बहुत ही अच्छी थी। ये नया लड़का तैयार किया है हमने। अच्छा, ये क्या? मैंने क्या किया? सिर्फ हाथ पीछे करके नंबर गिने और ये बात कर रहे हैं कि मेरे ट्रांसमिशन की क्वालिटी क्या थी? लगता है ये ट्रांसमिशन सिर्फ एक ढकोसला है। मैं बेकार में अपना समय यहाँ बर्बाद कर रहा हूँ। कल से मैं नहीं आऊँगा यहाँ। भाई, तुम्हें आज हमने 3 चीज़ें सिखाई। पहली चीज़ तो ये है कि प्रिसेप्टर कभी ये ना सोचे कि वो खुद सिटिंग दे रहा है। काम हमेशा मास्टर करता है, प्रिसेप्टर नहीं। और दूसरी चीज़, कभी ये ना सोचे कि प्रिसेप्टर इसलिए अभ्यासी को सिटिंग दे पाता है क्योंकि उसकी हालत उससे ऊंची है। अभ्यासी की हालत प्रिसेप्टर से 10 गुना ऊंची हो सकती है, फिर भी वो उसको सिटिंग दे सकता है। और तीसरी बात ये कि तुम्हें प्रिसेप्टर हमने बनाया है, कोई भी तुम्हारे सामने आ जाए तुम उसको सिटिंग दे सकते हो। अब चाहे अल्लाह मियाँ खुद भी आगे सिटिंग मांगे तो हिचकिचाना नहीं। अरे भाई, हमारी लाठी और टोपी ले आओ। भाई, हम चाहते यही हैं कि आश्रम के कंस्ट्रक्शन का काम उम्दा क्वालिटी का हो। चलिए इंजीनियर साहब, आश्रम का मुआयना करके आते हैं। मुझे लग रहा है बाथरूम छोटे बन गए। बाबूजी आते नहीं उनको दिखा देते। अरे भाई, तुम्हें क्या लगता है कि बाबूजी को कुछ पता नहीं कि यहाँ क्या हो रहा है? बाबूजी रहते तो अपने घर पर हैं, लेकिन उनका पूरा ध्यान इस आश्रम के निर्माण पर लगा रहता है। एक एक छोटी छोटी चीज़ को बारीकी से देखते हैं। इसलिए हमेशा याद रखना कि तुम यहाँ जो भी कर रहे हो उस पर बाबूजी की नज़र हमेशा रहती है। भैया, ये तो सब कहने की बात है। बस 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 बस,
भैया कितने पैसे हुए? 5 रुपए हो गए जी। ये तो गलत बात है, हमारे घर से 4.5 होते हैं। 4.5 थे तब थे, अब तो 5 हो गए जी। लो लो जी, अगर ज़रूरत हो तो 10,000 भी खर्च करने में हिचकिचाना नहीं चाहिए, मगर 10 पैसे भी फिजूल खर्ची नहीं होनी चाहिए। वेस्टेज इज इमोरल। पहले बाथरूम देख लेते हैं, उसके बाद फिर मेडिटेशन हॉल देख लेंगे। बाबूजी ये बाथरूम, ये चौड़ाई तो हमें ठीक लगती। कहो भैया कैसा चल रहा है काम? मेडिटेशन हॉल का काम पूरा हो चुका है, संगमरमर की फर्श करीब करीब पूरी होने वाली है, बिजली का काम हो चुका है और मंच के फर्श का काम अभी थोड़ा बाकी है। हम इस हॉल को इतना चार्ज कर देना चाहते हैं कि अभ्यासी यहाँ के बेहोश हो जाएं, मगर लाला जी साहब इजाज़त नहीं दे रहे। फिर भी हमने इतना तो कर ही दिया है कि इसे 10,000 साल तक चार्ज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं तुम्हें तो मालूम है फंड्स की कमी है, काम पूरा हो जाएगा। बाबूजी आपके आशीर्वाद से बिल्कुल पूरा होगा। त्रिशुखिया के एक सेठ जी आए हैं, उन्होंने कहा है पंखे वो लगवा देंगे। बाबूजी आप खुश नहीं हुए? पंखे तो वो लगवा देंगे, मगर बिजली का खर्चा कहाँ से आएगा? ये तो है बाबूजी। ये दस्तूरे जुबा बंदी है कैसी तेरी महफिल में, यहाँ तो बात करने को तरसती है जुबा मेरी। दिया खामोश है लेकिन किसी का दिल तो जलता है, चले आओ जहाँ तक रोशनी मालूम होती है। वाह क्या बात है। बगारत ये चमानत बरबहार मिन्नते हाश्त की गुल बरशताएं तू शास्ताज तुरमनून। भाई हम आप लोगों को एक बात बताते हैं, जब भी हम ऋषि अगस्त्य को ध्यान में देखते हैं तो हमें वो एक छोटे कद वाले आदमी के रूप में दिखाई देते हैं, जिसकी लंबी दाढ़ी है और जो थोड़ा लंगड़ाता है। वो नेचर में प्राकृतिक आपदाओं के इंचार्ज हैं। कभी कभी हमें लगता है कि वो इस संसार में ही हैं, लेकिन अभी हम पूरे यकीन के साथ नहीं कह सकते हैं। लेकिन भैया हम एक बात और बताते हैं तुम्हें, हिमालय पे एक और ऋषि हैं जिनका चेहरा डॉक्टर बरधाचारी से बिल्कुल मिलता है, और ये बड़ी हैरानी की बात है कि दोनों बिल्कुल एक से ही दिखाई देते हैं। उनका नाम तो अभी हमें याद नहीं है, लेकिन हमें ऐसा लगता है कि वो भी कहीं संसार में ही हैं और वो मौसम के इंचार्ज हैं। जब भी कोई काम करना ज़रूरी होता है और कोई हुक्म दिया जाता है
तो मौसम को बदला जा सकता है और तब नेचर का काम थम जाता है। बाबूजी वो ऋषि कहीं विश्वामित्र, वशिष्ठ, गौतम, आत्री या ऋषि भरद्वाज तो नहीं? हाँ हाँ, उनका नाम आत्री है, आत्री मुनि है। ये बड़े हैरानी की बात है कि उनका नाक नक्श डॉक्टर साहब से बिल्कुल हूबहू मिलता है। वही रंग, वही कद, यहाँ तक कि दोनों एक ही लगते हैं। अच्छा मालिक, चलते हैं। एक बार एक आदमी को एक लड़की से मोहब्बत हो गई तो वो उसके घर गया और उसने दरवाज़ा खटखटाया। भीतर से आवाज़ आई, कौन है? तो उसने कहा, मैं हूँ। तो लड़की ने कहा कि यहाँ मैं और मेरे लिए कोई जगह नहीं है। तो वापस चला गया। कुछ दिन बाद फिर वो उससे मिलने गया। उसने फिर दरवाज़ा खटखटाया, भीतर से आवाज़ आई, कौन है? तो उसने कहा, मैं हूँ। तो लड़की ने कहा, बोला नहीं था मैंने तुमसे यहाँ कि मैं और मेरे लिए कोई जगह नहीं है? तो फिर वापस चला गया। लेकिन सोचने लगा कि क्या बात हो गई जो इसके मिजाज में बदलाव आ गया। अब वो उस लड़की को याद करने लगा। तो जब वो आँख बंद करता था तो उसे अपनी जगह वही दिखाई देती। तब उसे समझ में आया, ये कंडीशन तो उस लड़की के पास पहले से ही थी। वो फिर गया उससे मिलने, दरवाज़ा खटखटाया तो भीतर से फिर आवाज़ आई कि कौन है? इस बार उसने कहा, तुम हो। और दरवाज़ा खुल गया। अरे वाह। तो देखा भैया, ये यात्रा मैं से तुम तक की होती है। ये आई है जो दरवाज़ा बंद रखता है, जब तुम हो जाता है तो दरवाज़ा खुल जाता है। बाबूजी, आप हमको रूहानियत की तालीम देते हैं लेकिन खुद पीते हुक्का हैं। भाई, गाय खाती तो घास है पर देती तो दूध है। बाबूजी, लिबरेशन मिलने में कितना समय लग जाता है? अरे साहब, क्या कहें आपसे, एक अच्छी रूह को भी लिबरेशन मिलने के लिए 1000-2000 साल तक लग सकते हैं। वो इस दुनिया के चारों ओर चक्कर लगाती रहती है, लेकिन अगर कोई पर्सनालिटी मिल जाए तो ये काम 2-4 मिनट में हो सकता है। सिर्फ एक विल लगाने की ज़रूरत होती है कि फला फला आदमी लिबरेट हो जाए, और वो लिबरेट हो जाता है। भैया, अगर पर्सनालिटी मौजूद है तो ये काम मुमकिन है, चाहे आदमी बुरा हो या अच्छा, वो किसी को भी लिबरेट कर सकता है। हाँ, ये ज़रूर आप कह सकते हैं कि बुरे आदमी को लिबरेट करना नेचर के खिलाफ है, लेकिन किसी के सामने मास्टर हो तो कोई उसे छू भी नहीं सकता, चाहे खुदा ही क्यों ना हो। बाबूजी की बीमारी के कारण उनका यूरोप टूर 1974 में कैंसिल करना पड़ा था, लेकिन ओवरसीज अभ्यासियों के गहरे प्यार ने बाबूजी को फिर से यूरोप जाने के लिए तैयार कर लिया। बाबूजी और मैं 6 मई 1976 को डेनमार्क के लिए रवाना हुए और कोपेनहेगन पहुंचे और वहां 14 मई तक रुक के वहां से म्यूनिक जर्मनी गए। फिर 3 दिन वहां रुकने के बाद 17 मई को म्यूनिक से जिनेवा चले गए। 20 मई को जिनेवा में यूरोपियन प्रिसेप्टर्स की मीटिंग होटल ड्यू मॉन्ट में हुई। इस मीटिंग में मेरे यूरोपियन बॉडी बनाने के सुझाव का कुछ प्रिसेप्टर्स ने विरोध किया, जिसको बाबूजी ने यह कहकर खत्म कर दिया कि आई डोंट वॉन्ट डिसऑर्गेनाइजेशन, सो वी गो टूवर्ड्स ऑर्गेनाइजेशन, वी कम फ्रॉम इन्फिनिटी, सो वी फील लोनली हेयर एंड सर्च फॉर अदर्स
to help us or to be with us. This is natural. So organization comes into being. Babuji ki tabiyat theek nahi hone ki wajah se humne 22 mai ko Geneva se Nice France jane ka program cancel kar diya. Babuji ne mujhe bataya ki unhein upar se aadesh aaya hai ki aaj ka tour aage ko bada diya jaye. 25 मई को हम जिनीवा से नीस फ्रांस पहुंचे. 30 मई को यूरोपियन प्रिसेप्टर्स की मीटिंग हुई जिसमें 23 प्रिसेप्टर्स मौजूद थे. 10 जून को हम फिर वापस कोपेनहेगन डेनमार्क चले आए. 17 जून 1976 मेरे लिए एक महत्वपूर्ण दिन था. सुबह के 9:30 बजे लोकल यूरोपियन टाइम पर पार्थ सारथी, हमें अफसोस है कि पिछले 5 दिनों में हमने तुम्हें कुछ खाने की इजाज़त नहीं दी, पर भाई देखो ये ज़रूरी था. नेचर वे पार्षद की जगह खाली हो गई थी और हम चाहते हैं कि ये जगह हम तुम्हें दे दें. हमें काम करना जल्दी ज़रूरी था वरना नेचर अपनी नीड कहीं और से पूरी कर लेती. अब तुम पूजा शुरू करो. That's all. लाला जी महाराज के आशीर्वाद से आज तुम्हें पार्षद की जगह दे दी गई है. ये नेचर में दूसरा सबसे बड़ा होता है, महापार्षद के सिर्फ नीचे. हमें भरोसा है आप तुम इसके लायक काम करोगे. जी बाबूजी, मैं कोशिश करूंगा. 22 जून को हम कैस्ट्रॉप एयरपोर्ट कोपेनहेगन डेनमार्क SK987 फ्लाइट से दिल्ली के लिए रवाना हुए. माय डियर पार्थ सारथी, आई हैव ग्रांटेड प्रोविजनल परमिशन टू मिस्टर केवी रेड्डी एंड हिज वाइफ who have come from Malaysia. They have invited me to visit their country and I have decided to go for a tour of Malaysia, Singapore and Ceylon. I want you to accompany me for this tour. Please arrange for leave in December and set other procedure in motion. Yours affectionately, Ramchandar. आइए बाबूजी. प्रणाम बाबूजी. देखा आपने, बाबूजी ने बैच पहना हुआ था. मैंने तो पहना भी नहीं, मुझे तो बड़ी शर्म आ रही थी. मुझे भी बड़ा अजीब लग रहा है. मैं भी कभी कभी सत्संग में बैच लगाना भूल जाती हूँ. यही सिखाने के लिए शायद बाबूजी ने बैच पहना था. Babuji, who is God? One who comes out of himself is God. I am following another guru for last 8 months. He has given me mantra. Can I follow the mantra and also your practice?
आई मस्ट टेल यू प्लेनली दैट यू कैन नॉट हैव टू चैनल्स. वन में इंटरफियर विद द अदर. यू मे स्टॉप वन फॉर सम टाइम एंड फॉलो द अदर टू नो विच वन इज बेटर. आई कैन नॉट अंडरस्टैंड वाई पीपल कैन नॉट चेंज देयर गुरु. अ गुरु इज टेकन फॉर वंस ओन स्पिरिचुअल प्रोग्रेस एंड इफ ही कैन नॉट गिव वॉट यू वॉन्ट यू मस्ट चेंज द गुरु. ऑफकोर्स यू मस्ट बी रिस्पेक्टफुल टू हिम बट यू मस्ट ऑल्सो टेल हिम दैट सिंस ही इज नॉट एबल टू गिव यू वॉट यू वॉन्ट यू आर गोइंग टू अनदर पर्सन. आर देर एनी रियलाइज्ड सोल्स अमंगस्ट योर डिसाइपल्स? आई एम आस्किंग दिस क्वेश्चन बिकॉज इफ देर आर एनी ऑफ सच पीपल आई वुड रियली लाइक टू हैव दर्शन. आई रियली लव टू हैव दर्शन ऑफ सच सोल्स. वेल आई एम टेलिंग यू देर आर फ्यू हु आर ऑलमोस्ट एट द टॉप एंड अदर्स हु आर प्रोग्रेसिंग टूवर्ड्स द गोल. दर्शन मीन्स टू सी. इन स्पिरिचुअलिटी वेन वन हैज दर्शन ऑफ ग्रेट सोल और अ गुरु इट इज नॉट इनफ टू सी मेयरली द फिजिकल फॉर्म ऑफ गुरु. रियल दर्शन मीन्स टू सी हिम विद हायर विजन सो दैट वन कैन सी द रियल गुरु बिहाइंड द एक्सटर्नल फॉर्म ऑफ गुरु. दिस इज वॉट दर्शन मीन्स. माई मास्टर हैज रिपीटेडली सेड दैट मैनी हैव कम टू सी हिम बट वेरी फ्यू एक्चुअली सी हिम. What about the Kundalini? Does it play any part in your yoga? Kundalini power, if awakened, is used for work in the higher world. Not everyone is given work in the higher world. So it is not necessary for all. There must be just one or two such persons who are given work in the higher world. Also, it is not necessary for spiritual progress. I will tell you one thing. Suppose there is a person whose all the centers are awakened by Master's grace. Then why leave this one thing alone untouched? So it may be done in such cases. Have you read Ouspensky? So he considers Kundalini as a bar to progress. You may think about this. You are a well-read person. Babuji, I want to know everything. How to do it? There is a Persian couplet which says, All I have known is that I know nothing. बाबूजी की एक खास आदत है, वो कोई भी चीज सीधे नहीं मांगते, केवल इशारा कर देते हैं. कभी मुझे लगता है कि उन्हें किसी चीज की जरूरत है और मैं कंफर्मेशन के लिए उनसे पूछता हूं तो वो कहते हैं, देखो भाई, अगर तुम्हें लगता है कि हमें इसकी ज़रूरत है तो ले आओ. कभी कभी वो ऐसा भी दिखाते हैं कि उन्हें उस चीज़ की ज़रूरत नहीं है, तो वो कहते हैं, अब इस चीज़ का क्या फ़ायदा, समय बर्बाद करेगी. खाने को भी लेकर यही हाल है. उनसे खाने के लिए पूछो तो कहते हैं, हमें भूख नहीं है, पर तुम लौंडे हो, देर हो गई है, तुम्हें खा लेना चाहिए, हम तुम्हारे साथ बैठ जाएंगे. तो फिर क्या बाबूजी खाते हैं? जब हम खाना खाने बैठ जाते हैं तो मैं खाने को लेकर उनकी क्यूरियोसिटी जगाता हूं, खाने की तारीफ करके. तब वो कहते हैं, देखो इन्होंने हमारे लिए कितनी सारी चीजें बनाई हैं, अब बना ही दी है तो मैं एक चम्मच ये, एक चम्मच ये और एक चम्मच ये ले लूंगा. पर देखो तुम्हें दुगना खाना पड़ेगा, खाना बर्बाद नहीं होना चाहिए. बाबूजी क्या थोड़ा थोड़ा खाता है? इतना तो बच्चा भी नहीं खाता. थोड़ा सा बहुत प्यार से बनाया बाबूजी, अभी तो और भी खाना है आपको. भाई हमें साउथ इंडियन खाना बहुत पसंद है. देखो हमने कितना खा लिया है, ये सब इतना अच्छा बना है कि हम बाकी दिनों से दुगना खा गए. खैर
यह आसानी से पच जाता है, यही इस खाने की खासियत है। बाबूजी, आप यहाँ दिन में दो बार खाना खा रहे हैं, इतना तो आप अपने घर में भी नहीं खाते। माना कि खाना स्वादिष्ट बना है, पर क्या यही कारण है? मैंने देखा है कहीं कहीं तो आप बड़े चाव से खाना खाते हैं और कहीं कहीं बिल्कुल नहीं, चाहे आपको खाने के न्योते पर ही क्यों ना बुलाया गया हो। बाबूजी, क्या ये नाइंसाफी नहीं है? आप खाने का इनविटेशन तो एक्सेप्ट कर लेते हैं पर वहाँ जाके कुछ खाते नहीं हैं। देखो पार्थ सारथी, न्योते कई किस्म के होते हैं। कुछ लोग हैं जो हमें बुलाते हैं क्योंकि उनके दिल में हमारे लिए मोहब्बत है। ऐसी जगह जाना, जाकर खाना खाना हमारे लिए खुशी का सबब बन जाता है। ऐसी जगह तो हम बिन बुलाए भी चले जाते हैं। दिल इशारा करता है और हम वहाँ जाने के लिए बेताब हो जाते हैं। बाबूजी सांबर? बस बस, अब और नहीं। बाबूजी, अभी आपको दूध भी पीना है। ओहो। बाबूजी, अच्छा हुआ कि हम लोगों ने इपो और तिलोक अनसुन यात्रा का प्लान कैंसिल कर दिया और सीधे पिनांग चले आए। इसी एक दिन में 15 नए लोगों ने अभ्यास शुरू कर दिया। ये सब लाला जी साहब का काम है, ऐसा गुरु मिलेगा कहीं? अब आगे सिंगापुर का क्या प्रोग्राम है? प्लीज कम बाबूजी, ही इज टैंकी लैंग फ्रॉम सिंगापुर, वी कॉल हिम जॉनी। He has come here to discuss with you your Singapore plans. Pranam Babaji. Have you started meditation? No, Master. I plan to start it when you come to Singapore. Partha Sarthi ne Ravan ke aakhri updesh wali kahani sunao. Master has asked me to narrate you a tale from great Indian epic Ramayana. When the great battle between Lord Ram and powerful demon Ravana was over, Ravan lay dying on the battlefield. Then Lord Shri Ram asked his younger brother Lakshman to go to the Ravan and ask his last advice. When he went up to him, Ravan said, "To do good, don't delay." I understand what Master says. I will begin meditation immediately. All right. Then sit for meditation. Please start. बाबूजी फिर कब आएंगे? यह तो आप पर निर्भर करता है। बाबूजी आप फिर आएंगे ना? यह तो लाला जी की इच्छा पर है। We have to chalk out Babuji's plan for Singapore. We also have to draft a small write-up about Sahaj Marg for Chinese local newspaper. We will also go through the distribution material that is not prepared. Tomorrow we have a relatively free day except a public meeting in the evening at King Glum Community Center. There is a Chinese doctor who is very famous for curing muscular disorders. So why not take Babuji to him, say tomorrow like daytime? Oh yes, then we could also take Master for sightseeing. There are a lot of beautiful places in Singapore. Okay. Like Tiger Balm Garden, City Hall, etc. That sounds like a good idea. Yes. You know,
I always like the sound of plane when they go by. Yeah, we have our airport nearby. You keep hearing such sounds. Day after tomorrow, that is Friday 22nd, we have an appointment at St. Patrick High School where you would be addressing Hindu students on yoga. Many friends who are interested in spirituality will be coming to meet Master in the evening today, tomorrow, and the day after. Yeah, and then on 23rd we are flying back. Hmm. That sounds like a well thought of arrangement. Let's get to work then. And there are many persons coming to meet Master today evening, so he must take some rest. Yeah, sure. That's all. Babuji, why can't we meditate on the objects of our choice? There are many ancient texts that specify we can meditate on the sea or the sky, etc. I personally prefer to meditate on the sea. I think it gives a true idea of infinity. Can I do so? Well, it is for you to decide. In the system developed by my master, we meditate on light in the heart. It is a supposition. But can I meditate on the sea? Well, my idea is that if you meditate upon something, you must get the essence of it as the result. So if you meditate on the sea, you must get salt. What about love, Babuji? Is it necessary? Well, I'm telling you, love is very necessary. Love for the master or love for the God must be there. But a stage comes in spiritual development when love too must fade out. I don't understand, how can that be? What master means is that we start by loving the master and we go on and on. After a certain stage, a state comes when the master and the disciple become one. This is what a disciple feels or experiences. And at that stage, who is loved and who is the lover? And when such spiritual emergence occurs, the two become one. And then of course love drops off. This is what my master meant when he said, love too must fade out. What about light? Should we see light? Well, I'm telling you, it is a mere supposition that there is light in the heart. It is a suggestion. But will I see light when I meditate? Many people have experienced that darkness, or what seems to be darkness. I was also puzzled by it. One evening, I was sitting out in the lawn and looking up into the sky. Suddenly, there was darkness. Then an idea occurred in my mind that the light of sun is there. But still we see the darkness or blackness. Then another idea came that when moon comes up, then the entire sky is brilliantly lit up. Then I understood that the light can appear as darkness when there is no object to reflect upon it. To me, this was a revelation, and then I understood that why many of our Abhyasis see darkness or what seems to be darkness. Because in our system, we meditate on light, not on object. So, the perception of darkness is a correct one. I have written somewhere that in the original condition, there is neither light nor darkness. It is the color of dawn. The Nasdiya Sukta also says this. अरे पाचू, बहुत बुरी खबर है। जो अभ्यासी जर्मनी में हैं, उनका तार आया है। उन्होंने लिखा है कि बाबूजी के एक ट्यूमर है, जिसका मेडिकल टेस्ट करने के बाद ये पता चलेगा कि नुकसानदेह है या नहीं। बाबूजी मई जून में यूरोप जाने के लिए तैयार हो गए हैं। वे केवल कोपेनहेगन और म्यूनिक में ही रुकेंगे। अब तो बाबूजी का यूरोप जाना और भी ज्यादा जरूरी है।
यूरोप में अच्छी मेडिकल फैसिलिटीज़ हैं, वहाँ पर हम बाबूजी का अच्छे से चेकअप करवा लेंगे और अगर ज़रूरत पड़ी तो ऑपरेशन भी करा लेंगे। पर बाबूजी को ऑपरेशन के लिए मनाना बहुत मुश्किल है, एक इंजेक्शन से तो वो डरते हैं। साहब डॉक्टर आए हैं। डॉक्टर आए? कौन बीमार है? नहीं, यहाँ तो कोई बीमार नहीं है। साहब आपके लिए आए हैं। हमारे लिए? हमें क्या हुआ है? हम तो बिल्कुल ठीक हैं। हमें किसी डॉक्टर की जरूरत नहीं है। हमारे साथ डॉक्टर क्या करेंगे? साहब थोड़ा सा खून लेंगे। अरे खून चूस? नहीं नहीं, हमें नहीं करना, हम बिल्कुल ठीक हैं। ये क्या तमाशा है? प्रणाम बाबूजी। ये कौन है? ये डॉक्टर हैं बाबूजी। ये यहाँ क्यों आए हैं? बाबूजी आपको देखने आए हैं। हाँ हमें हमें देखने आए हैं। आ राम, बाबूजी दर्द नहीं होगा? हाँ आप तो कहेंगे ही, दर्द तो हमें होगा। हाय राम, आय राम, आ। अरे साहब अभी तक तो सुई लगी भी नहीं है। तो क्या सुई लगने पर ही दर्द होता है? तुम्हें क्या मालूम दर्द कब होता है? सुलोचना एक अच्छी खबर है। क्या हुआ? तुम्हें पता है ना, मैंने बाबूजी से हमारे आने वाले यूरोपियन टूर में तुम्हें हमारे साथ अपने खर्चे पर ले जाने की परमिशन मांगी थी। बाबूजी इसके लिए राजी हो गए हैं। अरे ये तो बहुत अच्छी बात है। उन्होंने लिखा है कि अगर बहू को विदेश देखने की इच्छा है तो ऐसा कर सकती है। हमें ये सुझाव पसंद है। तो हमें कब निकलना होगा? तुम्हें पता है ना, हमारे बसंत ट्रिप के दौरान मैंने जीन्स क्लॉसन के साथ बैठ के हमारे यूरोपियन ट्रिप की पूरी प्लानिंग कर दी है। हम 10 दिन कोपेनहेगन में और 12 से 18 दिन म्यूनिख में रुकेंगे और आने के एक हफ्ते पहले हम एक हफ्ते और कोपेनहेगन में रुकेंगे। हम यहाँ से 2nd of May को निकलेंगे। उसके पहले हम बाबूजी का 82nd बर्थडे मनाएंगे और फिर वहीं से सीधे अपने ट्रिप पर निकल जाएंगे। ये ट्रिप इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि कुछ ही समय पहले डॉक्टर काल गुशे ने बाबूजी के पेट में एक ट्यूमर डिटेक्ट किया था और इसकी जांच होनी ज़रूरी है। बाबूजी इस बात पर राज़ी हो गए हैं कि अगर ज़रूरत पड़ी तो वो वहाँ पर ऑपरेशन भी करवाएंगे। बाबूजी आप सो जाइए, ये SAS फ्लाइट हमें 8.25 घंटे में कोपेनहेगन पहुंचा देगी। आप सो जाइए। अच्छा हम कोशिश करते हैं। बाबूजी आप सोए नहीं? हाँ भाई, हम जानते हैं तुम चाहते हो हम सो जाएं, हम खुद भी यही चाहते हैं, लेकिन ये नींद नहीं आ रही है, अब हम क्या करें? बाबूजी आप सोने की कोशिश कीजिए। हाँ हम कोशिश कर रहे हैं। प्रकाश को बुलाओ, हमें उससे कुछ बात करनी है, फिर हम सोने जाएंगे। बाबूजी हम फ्लाइट में हैं, हम कोपेनहेगन जा रहे हैं। हाँ अच्छा, प्रकाश को बुलवाओ। बाबूजी हम शाहजहांपुर में नहीं हैं, हम फ्लाइट में हैं। ओ अच्छा। Hi, this is your captain. We are cruising at 30,000 feet above sea level and currently passing over Romania. देखो वहाँ 5 कुत्ते लड़ रहे हैं। बाबूजी हम फ्लाइट में हैं,
यहाँ कुत्ते नहीं हो सकते। फ्लाइट में नहीं पार्थ सारथी, वहां जमीन पर देखो, वो अभी भी लड़े जा रहे हैं। सब ठीक है, कुछ नहीं हुआ। देखो भाई, हमारे बगल में कोई बैठा है और उसे लग रहा है कि हम पागल हो गए हैं, लेकिन हम बिल्कुल ठीक हैं। अगर तुम चाहो तो हम मीलों पैदल चल सकते हैं। ये सब लाला जी साहब का फैज है। Charlie, I think I feel your journey was comfortable. Yeah, the flight was of 8 hours and 40 minutes. And for the first 4 hours, it was smooth and comfortable. But after that, Master was exhausted and showed signs of disorientation. Oh, that's too bad. Currently, his blood pressure is not too bad, given the condition that Babuji's blood pressure is generally below normal. It's 90/60. Yeah, it is better now. But in the flight, he was calling his son Prakash. He was thinking that he was at Shahjahanpur, at home. My God. It was pitiable condition. It was really a nightmare journey. Let's see Babuji. Yes, sure. Babuji, can I examine you again? Chari, it's a miracle. You know, Babuji's tumor, which was the size of a medium-sized potato, in mid of 1979, it's reduced by half the size. And you know, it's soft to touch too. I can't believe this, Babuji. I told you, in Shahjahanpur, that when I come to Germany, I shall be well. Now you are saying I am already much better? It is all Lala Ji Saab's grace and the care that you have taken to treat me for this disease. And I thank you for it. You have served me well. Thank you, Babuji. Now I request that you take my services for your benefit. Thanks a lot, Babuji. One day an Abhyasi came to me. He said he wanted to stop meditation, because he thought that meditation reduces breathing and the oxygen intake in the body goes down. It reduces oxygen. His feeling was correct. Meditation does reduce oxygen intake. I examined my own condition and I found that my breathing stopped completely. Completely for several minutes at a time. This is my own experience. Then I came to the conclusion that there is some point in the body which produces oxygen inside the body. But I'm not sure about this. Yes, there is some point inside the body which produces oxygen. I just received the confirmation. Can you tell me something more about this organ, Babuji? You are a doctor. You should think about this. One day an Abhyasi asked Lala Ji Saab, Lord, you are working so much upon us and for so long, and we in our small way are also working hard to cooperate with you. Is there no way by which you can complete the work in say 1 hour, so that all this labor for you and us is saved? Lala Ji Saab answered, the perfection can be given in the time a teardrop comes out of the eye, but the nervous system will be shattered. No, I will not say anymore. Bas. If I do anything immediately, it will be done, of course.
but the person will not experience anything and so will not appreciate anything. It is all matter of proper utilization of thought power. Now I am telling you one thing. Everyone is hankering after samadhi, but it is not at all necessary for evolution. I mean spiritual evolution, not at all necessary. I always speak on some basis, but sometimes thoughts comes automatically also. This thought was coming to me automatically several times, so I am speaking about it. Master, tell us something more about achieving our goal. I am lost with the goal. Babuji, would you like to see the Copenhagen Zoo? I'm sure you would love it. Yes, sister. That will be very nice. अरे आज बाबूजी खुद ही उठ गए हैं. शायद बाथरूम में होंगे. यहां भी नहीं है. कहां चले गए? क्यों, तुम सब भी हमारे साथ घूमने चलोगे ना, हैं? अरे बाबूजी आप यहाँ, आप खुद ही तैयार हो गए, वो भी इतनी जल्दी? भाई तुमने हमें बताया था कि तुम हमें जू घुमाने ले जाओगे, इसलिए हम तैयार हो गए. तो हम चल रहे हैं ना सब जू? हाँ बाबूजी हम जा रहे हैं, मैं भी तैयार होके आता हूँ. हाँ तुम सब चलोगे ना हमारे साथ, मजा आएगा. हाँ वहाँ कई तरह के जानवर हैं. देखो पार्थ सारथी, तुम्हारे लिए बहुत एक्साइटमेंट है. हमने लाला जी साहब से इस बारे में पूछा, उन्होंने कहा कि सब कुछ उसी के लिए महफूज रखा गया है, सब कुछ उसी को मिलेगा. तुम समझे? नहीं. ये कैपेसिटी की बात है भाई, तुमने आज एक बहुत बड़ी जीत हासिल की है.
तुमने हमारी इतनी सेवा की है जितनी हमारे बेटों ने भी नहीं की। तुम्हारी उम्र लंबी हो। अब यहाँ हमारा दिल नहीं लग रहा और वैसे भी यहाँ हमारा काम पूरा हो चुका है। अब तुम 5 जून को हमारे यहाँ से वापस जाने का इंतजाम करो। ठीक है मास्टर। बाबूजी, आपके लिए पार्थसारथी भाई साहब का खत आया है। अच्छा भाई, पढ़ दो। जी बाबूजी। मेरे प्यारे मालिक, मुझे ये जानकर बहुत ही ज़्यादा खुशी हो रही है कि आप अपने साउथ अफ्रीका के छोटे से टूर से वापस अपने घर आ गए हैं। मैं प्रार्थना करता हूँ कि आपकी सेहत सही रहे। भाई केवी रेड्डी ने मुझे बताया कि आपने उनसे कहा है कि मैं आपके मलेशिया टूर पर साथ चलूँ। कृपया मुझे ये कन्फर्म कर दें। टूर का प्रोग्राम इस प्रकार है। हम मद्रास से 22 अप्रैल 1981 को कोलालंपुर जाएंगे और 6 मई को वापस मद्रास लौटेंगे। आपका 82वां जन्मदिन भी मलेशिया में मनाए जाने की योजना है। आपका पार्थसारथी। बाबूजी, इसका कुछ जवाब लिखना है? कल लिखवा देंगे। जी। अरे मालन गई। बाबूजी, व्हाट वुड हैपन टू आवर स्पिरिचुअल प्रोग्रेस इफ यू वर टू सडनली लीव अस एंड गो? ब्रदर, आई मस्ट अश्योर यू ऑफ 3 थिंग्स। एवरी सिंसियर अभ्यासी विल गेट लिबरेशन। आफ्टर मी देर शैल बी अनदर वन who would look after you in the same way that I do. If any soul is left even after this, I will reincarnate. बाबूजी, शाहजहानपुर से आपके लिए तार आया है। अरे देखो क्या लिखा है। कहीं मर तो नहीं गई वो चुड़ैल मालन? जी बाबूजी, मालन का अचानक देहांत हो गया है। बाबूजी, क्या मालन लिबरेट हो जाएगी? लिबरेशन क्या है, उसे तो बहुत आगे जाना है। बाबूजी, द फ्रेंच अभ्यासीज हैव लविंगली रिक्वेस्टेड यू टू कम टू फ्रांस। यू मस्ट गो। यस बाबूजी, यू विल हैव टू गो टू फ्रांस। रिवर्ड एंड बिलवर्ड मास्टर, मुझे ये सुनकर बहुत ज़्यादा चिंता हो रही है कि आप बहुत कमज़ोर हो गए हैं, यहाँ तक कि आप खुद अपने आप से चल भी नहीं पा रहे हैं। मुझे ये सूचना मिली है कि आप अपने ओवरसीज टूर के बारे में काफ़ी चिंतित हैं और ये महसूस करते हैं कि क्योंकि आपने कमिटमेंट दे दी है इसलिए ये कैंसिल नहीं किया जा सकता। मैं आपसे बहुत जोर दे के ये विनती करता हूँ कि आप अपने स्वास्थ्य का पहले ख्याल करें। विदेश जाने और वहां जाकर बीमार पड़ने का कोई फायदा नहीं है, इसलिए मैं आपसे दिल से प्रार्थना करता हूं कि आप विदेश यात्रा पर न जाएं। मुझे बताया गया है कि आप मुझे अपने साथ पेरिस चलने के लिए कह रहे हैं। इसके बावजूद अगर आप जाना चाहते हैं तो मैं आपका सेवक हूँ। छुट्टियों की कोई समस्या नहीं है, पर मुझे जल्द ही बता दीजिए। आपका पार्थसारथी। माय डियरेस्ट पार्थसारथी, आई हैव ऑलरेडी प्रॉमिस्ड टू गो टू पेरिस इन अगस्त 1982 एंड एज ऑलवेज यू विल हैव टू अकंपनी मी इन दिस टूर।
With blessings, your affectionately, Ramchandar. Chari, what happened to Babuji? He's not talking to us. He's very quiet and silent. Is there any mistake from our side, due to which Babuji is not happy with us? No, actually, you can see his physical condition is not good. At his age, he should not be taking such long and strenuous journeys outside his own country. We are demanding too much from him. We have called a doctor who will examine him and let us know his physical condition. Pranam, Babaji. Chari, as things have gone until now, Master's physical existence is in danger. Please sit. Doctor, what could be done to restore Master's physical well-being to the normal? I am prescribing few medicines which need to be given as per my prescription. Traveling longer than 1 hour, either by plane or by road, is not advisable. Severe alteration in Master's plan may cause problems and disorientation. If any of these occur, you need to contact me immediately. But my dear brother, frankly telling you, there is very little hope. Dear brother, I will not give up hope. I have seen Master's health swinging from one end to other in a second. I will not give up hope. बाबूजी, आप अपने आप से इतना परेशान क्यों दिखाई दे रहे हैं? आप जैसा इस संसार में कोई नहीं। आपके मास्टर भी आपसे काफी खुश हैं, और ऐसा आप ही बताते हैं। तो मास्टर, ये गम का माहौल क्यों? हमें अब जाना है। हाँ मास्टर, हम कुछ ही दिनों में इंडिया वापस जाने वाले हैं। नहीं पार्थ सारथी, हमें अब वहां जाना है। बाबूजी, हम आपके बिना क्या करेंगे? तुम जैसे बहुत कम लोग हैं, बस दो या तीन। तुम आगे बढ़ते रहोगे क्योंकि तुमने हमें अपने दिल में बिठा लिया है, लेकिन बाकी सारे अभ्यासी हमें तवज्जो नहीं देते। वे केवल हमारे पास कुछ लेने आते हैं। हमेशा उन्हें कुछ ना कुछ देना चाहिए। हम उन्हें पूरा यूनिवर्स देने को तैयार हैं अगर वो अपना ध्यान अच्छी तरह से करें तो। एक सिटिंग में ये हो सकता है, लेकिन वे हमारे पास केवल अपनी मुसीबतें, अपने दर्द, अपनी बीमारियां और अपना गुस्सा लेकर आते हैं। वो हमसे खफा हैं क्योंकि हम उनकी परेशानियां दूर नहीं करते। हम बता रहे हैं पार्थ सारथी, हमें हर काम करने के लिए लालाजी साहब की परमिशन चाहिए होती है। ये इसका सवाल नहीं है कि हम कुछ कर सकते हैं या नहीं। अगर लालाजी साहब इजाजत दे दें तो हम कुछ भी कर सकते हैं। यहां तक कि इस संसार को हम लट्टू की तरह नचा सकते हैं, लेकिन उनकी इजाजत के बिना
हम एक घूंट पानी तक नहीं पी सकते। लेकिन बाबूजी, लालाजी महाराज तो सब जानते हैं और समझते हैं। नहीं पार्थ सारथी, हम इसलिए दुखी हैं कि हम सबके मुरव्वत में आ गए। हमने हर किसी की ख्वाहिश के लिए हाँ कर दी और इसलिए आज ये मिशन जिस हालत में है उसके लिए हम खुद अपने आप को जिम्मेदार समझते हैं। अब अगर हम ब्राइटर वर्ल्ड में गए तो अपने गुरु को क्या मुंह दिखाएंगे? इस हालत में भी हम बहुत कुछ कर सकते हैं अगर केवल हमारे अभ्यास ही हमें खुश रखें। फिर वे देखें हम क्या कुछ कर सकते हैं। तुम्हें मिशन में डिसिप्लिन लाना होगा। साहब, अगर मिशन में डिसिप्लिन लाए तो काफी सारे अभ्यासी से छोड़ देंगे। हमें इसकी परवाह नहीं कि अगर सारे लोग भी मिशन छोड़ दें, केवल तुम बचे रहोगे। Now I'll read Master's message. We are all one. Sahaj Marg is for integration. When we have studied pros and cons of the system, we hope to read the real sense of discipline is necessary. Both sides are visible, but there is some flaw, and that can easily be removed provided that we have the mission in the heart and not in mind. And that people are having. What remains is the thought to be manifested before the general view. There are many curvatures coming in the way as obstacles, like bubbles in the bottle, which can be removed very easily because power is working behind you, of which we have the least knowledge. बाबूजी थोड़ा मुंह खोलिए, पानी पिला दूं। थोड़ा और खोलिए। डॉक्टर साहब, हम लोग 8 सितंबर से यहाँ पे हैं और हमें काफ़ी दिन हो गए यहाँ पे, लेकिन मुझे बाबूजी की तबीयत में कोई सुधार नज़र नहीं आ रहा। हम लोग तमाम संसाधनों के साथ लगे हुए हैं, हमें इनकी बीमारी का इलाज समझ में नहीं आ रहा है। हम आपको एक सलाह दें, आप इन्हें लेकर के दिल्ली के ऑल इंडिया मेडिकल इंस्टीट्यूट में दाखिला कराएँ, वहाँ इनका इलाज तमाम संसाधनों के साथ बेहतर हो सकेगा। जी
देखो, इनको सांस लेने में तकलीफ है, हमें इनका छोटा सा ऑपरेशन करना पड़ेगा। इनके गले में यहाँ से एक ट्यूब डालेंगे ट्रैकियोस्टॉमी के थ्रू, और इससे इनको सांस लेने में तकलीफ कम हो जाएगी। बाबूजी की तबीयत में सुधार नहीं हुआ, हालत बिगड़ती गई। 3 महीने एम्स में रखने के बाद बाबूजी को मार्च में हेल्विशिया क्लिनिक में शिफ्ट कर दिया गया। The grace of the master has proved once again his love, giving us a divine gift by the heartful presence of Parth Sarathi. Try to love him, try not to hurt him, and help him in this great mission. जलता है दीप लाला का, जलता ही रहेगा। जलता है दीप लाला का, जलता ही रहेगा। चेहरे बदलते जा वो जिंदा रहेगा। जलता है दीप लाला का, जलता ही रहेगा। हर कण में है सुगंध उसी मीठे फूल की, हर मन में मनोतीत छवि बसी है उन्हीं की। तू ऐसा पुष्प खिलता ही रहेगा। बाबू के जिगर टुकड़े तुम है, मेरा नमन बाबू की दुआ तुमको, तुम है उनकी लगन है। जो काम दिया उसमें फना होता रहेगा। जो काम दिया
असल में फना होता रहेगा, जलता है दीप लाला का। संध्या की जान तुम हो, है जीवन निश्चल तुम्हारा, सांसों में समाया वो है सबका प्राण प्यारा। अभ्यासियों के मन well, every life, you know, as Babuji calls in these whispers, we are all incarnate, as he terms it so often. And every incarnation has to undergo, he doesn't talk about pleasures and enjoyment and happiness. He is talking repeatedly of suffering, bearing pain, cheerfully, being born with anger against God and against master and against society, you know, cursing God, that will only condemn us to more and more. We have to bear pain cheerfully, happily, as something we have to undergo. And then we do that, we find that the pain disappears. Pain accepted makes the pain leave us. And as Babaji Maharaj said so often, the absence of pain is pleasure. And life, you know, it's like that. Every incarnation has a beginning. It goes through this life, which is all for training, only for spiritual benefit, so that we grow out of this environment, into from this life, into another life. You must have read Babaji telling the medium, this is not your last life, be prepared. He has already told us he is going to be born again, you see. Whereas many of us will be liberated, that is not the end. Many people think, you know, that liberation is like going to Goa for a holiday or a honeymoon with your wife, and you will enjoy, you know, bask in the sun, eat ice cream. Not at all. Because there are messages in which he talks to me and says, when you rejoin us in the brighter world, we shall go on to other. Fortunately, he says, we shall go on, you know, which gives me some courage. Because he includes himself. So, going on and on and on, you know, there is no end to it. So, they also prepare you to get out of this funny idea that over after this life, if you are liberated, it is eternal peace. There is no such thing as eternal peace. So they train you, see, through suffering here, through undergoing the experiences of a human life, through disappointments, through family responsibilities. All these things, when you are finished with all this, now you are ready, see. Like a soldier in peacetime and a soldier in wartime. You understand? So this is the trail of life. If it is completed properly, it should be the, what should I say, gift to every one of you will enjoy. And for that I pray. Thank you. You see, Babuji Maharaj palang par lete hain in my bedroom. You have seen my bedroom today. The bed is facing towards what the door now, which is leading out. There was no door then. ये ऐसे लेटते थे तो एक ऐसा लौटा आता है इससे साहब डॉक्टर आए हैं अच्छा डॉक्टर आए कौन बीमार है नहीं नहीं यहाँ कोई बीमार तो नहीं है नहीं नहीं साहब आपके लिए आए मेरे लिए भाई कुछ भी तो नहीं है मेरे साथ क्या करेंगे डॉक्टर हैं
तो वो कहते हैं नहीं नहीं थोड़ा खून लेना है, नहीं दे वॉन्ट टू टेस्ट. अरे खून चूस? नहीं नहीं बाबा हमें नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ. अरे ये क्या तमाशा है कि मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ. डॉक्टर साहब आ गए. ये कौन है? वही डॉक्टर साहब हैं. अच्छा ये डॉक्टर साहब यहाँ क्यों आ रहे हैं? ऐसे ही है एग्जैक्टली. नहीं साहब वो तो आपके लिए आ रहे हैं. तो वो आए डब्बा वो मेडिकल बॉक्स रख दिया और सुई लगा रहे हैं. हाय राम हाय राम हाय राम उसे हाय राम इसे. बाबूजी महाराज दर्द नहीं होगा? हाँ हाँ ऐसे तो आप कहेंगे, मुझे तो अभी से दर्द हो रहा है इसे. हाय राम तो लेट गए. तो मैं बगल में बैठा हूँ. यू हैव टू रिमेंबर दिस है पार्थसारथी साहब, अभी तक तो सुई लगी ही नहीं. तो क्या सुई लगने पर ही दर्द होता है? तुम्हें कहाँ मालूम दर्द कब होता है? ये इच्छाएं ले लो, भले छीन लो मेरी जिंदगानी, मगर मुझको लौटा दो यादें पुरानी. वो घर बाबूजी का, वो हुक्के की कहानी, ये अरमान ले लो. वो चंदन का पेड़, वो नलके का पानी, वो अमृत की धारा, वो खुशबू पुरानी, सदगुरु के प्रेम की है ये कहानी, अपने ही हाथों से भरते वो पानी, वो दिव्य गुरु के दीदारे रूहानी, वो मालिक की आंखें कुछ ऐसी नूरानी, भुलाए नहीं भूल सकता है कोई, भुलाए नहीं भूल सकता है कोई, इनमें छिपी है रातों की कहानी, ये अरमान ले लो.
मेरे मालिक ओ शाहे जहानी, तेरी सादगी ही असल जिंदगानी। वो आंगन में बैठे सुनाते कहानी, लाला जी की बातें खुद अपनी जुबानी। वो हंसते हंसाते दर्द सारे छिपाते, वो मालिक हैं ऐसे जो जीना सिखाते। भुलाए नहीं भूल सकता है कोई, भुलाए नहीं भूल सकता है कोई। वो पल पल में जल जल के देते कुर्बानी।